ਜੀ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਸਭ ਜਣ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਝੁਕਾਵਾਂਗੇ ਔਰ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਲਈ, ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਲਈ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਤਮਾ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਠਹਿਰਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸਮਾਂ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਚਨ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਜਿੱਥੇ ਦੋ ਜਾਂ ਤਿੰਨ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਤੁਹਾਡੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਰਗੀ ਦੂਤ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਹੇ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ, ਅੱਜ ਤੇਰੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਚਨ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਿਸ਼ਚੇ ਉੱਤਰ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਸੁਣ ਕੇ ਨਿਸ਼ਚੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਉੱਤਰ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ, ਔਰ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਅੱਜ ਜੋ ਵੀ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਆਪਣੀਆਂ ਕਮੀਆਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਨਿਸ਼ਚੇ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਮਨ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨਾਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਤੁਸੀਂ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਬਲੈਸ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਵਰਗੀ ਪਿਤਾ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਾਸ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਮਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਵਚਨ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਵਚਨ ਭੇਜ ਕੇ ਰੋਗੀਆਂ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਅੱਜ ਵਚਨ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਰੋਗੀ ਚੰਗੇ ਹੋ ਜਾਣ ਮੇਰੇ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ, ਜਿਵੇਂ ਅਲੀਸ਼ਾ ਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਏਲੀ ਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਦਾਸ ਉੱਤੇ ਵੀ, ਅੱਜ ਇਸ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਉੱਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦਾਸ ਤੇਰੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਨੂੰ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਬਿੱਗ ਮਸਾ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਸਿਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪੈਰਾਂ ਤੱਕ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਤੇਰੇ ਮਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬਲੈਸ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਹੇ ਸਵਰਗੀ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਅੱਜ ਸਭਨਾਂ ਦਵਾਸਾਂ ਬੜੇ ਸਭਨਾਂ ਦਾਸਾਂ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਦਭੁਤ ਚਿੰਨ੍ਹ ਚਮਤਕਾਰ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਹੇ ਸਵਰਗੀ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਮੈਂ ਵਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ, ਅੱਜ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਨਿਕਲੇ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਿੱਗ ਮਸਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਨਿਕਲੇ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਵਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਮਸਾ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ, ਜਿਵੇਂ ਸੁੱਕੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਦੇ ਮਾਸ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਬਲੈਸ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਔਰ ਨੀਚੇ ਸਭਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਕਮੀ ਕਟੀ ਤੋਂ ਯੇਸ਼ੂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਸਾਰੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਾਂ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਜੋ ਵੀ ਰੋਗੀ ਨੇ, ਦੁਖੀ ਨੇ, ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ, ਯੇਸ਼ੂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ। ਅਸੀਂ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰੀਏ ਪੁੱਤਰ ਸਾਡੇ ਉਧਾਰ ਕਰਤਾ ਯੇਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਮੀਨ। ਤੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਸਭ ਜਣ ਵਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਔਰ ਮਨ ਤੋਂ ਪੂਰੇ ਮਨ ਤੋਂ ਜਿਵੇਂ ਦਾਊਦ ਨੱਚ ਕੇ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਨੱਚ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਔਰ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਾਂਗੇ ਯੇਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਮੀਨ। ਹਲ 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 ਤੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਸਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੀ ਦਾ ਬੜਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਮਸੀਹ ਗੁਰੂ ਯੇਸ਼ੂ ਜੀ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਭ ਜਨ ਸੱਚੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੀ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਕਲੈਪਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਦੀ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦੇ ਲਈ, ਉਹਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਕਲੈਪਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ। ਔਰ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੀ ਦੇ ਦਾਸ ਸਾਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੀ ਨੇ ਠਹਿਰਾਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਕਲੈਪਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਰਵਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੀ ਦਾ ਬੜਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਮਸੀਹ ਗੁਰੂ ਯੇਸ਼ੂ ਜੀ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਭਜਨ ਦੇ ਲਈ ਐ ਮੇਰੇ ਯੇਸ਼ੂ ਨਾਸਰੀ, ਮੈਂ ਜੀਵਨ ਤੇਥੋਂ ਪਾਇਆ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਪੂਰੀ, ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ
Thank you.
I'm a bitch.
बस मर्जी होवे तेरी, बने हमरा ही सदा, मेरे नाल चलिया, बदल जमाना गया, तू ना बदलिया, बदल जमाना गया, तू ना बदलिया, जिथे सारे पासे वटदे सी, बस तुइयो साथ निभाए, जिथे सारे पासे वटदे सी, बस तुइयो साथ निभाए, मेरे जीवन दे विच तेरी बस मर्जी होवे मेरी, इस जीवन दे विच तेरी बस मर्जी होवे मेरी। आमीन। तो सामर्थी परमेश्वर का बहुत धन्यवाद आ, और परमेश्वर की प्रेजेंस दे लई तुहाडा सब का स्वागत, और असी परमेश्वर की प्रेजेंस दे लई उहदी हजूरी दे लई असी जबरदस्त क्लैपिंग दे नाल परमेश्वर स्वागत करांगे। और किन्ने लोग अज उस यहोवा सर्वशक्तिमान परमेश्वर नूं बोल के आए ने, किन्ने लोग बोल के आए ने, और कौन कौन मन की तैयारी दे नाल आए ने, जो मन की तैयारी दे नाल, कादे नाल, क्योंकि जब तक तुहाडी तैयारी नहीं आ, बोलो की आ, क्योंकि साडा तैयारी जिवें अस सुनिया ना, मेरे जीवन दे विच मर्जी मेरी वास गूंज कर रही है माइक दी, तो अच्छा असी की सुन रहे सी कि मेरे जीवन च मर्जी होवे तेरी, पूरी होवे तेरी, तो किदा होएगी? सिर्फ खाली बोलन दे नाल नहीं। जकूब ने क्यों कहा कि जेड़ा निरा सुनदे ने, बोलो की आ, अजे भी हुम्मस आवाज, तो की कहा जकूब ने, जेड़ा निरा खाली सुनते ने अपने आप नू करदे ने, लिखिया वो अपने आप नू धोखा देंदे ने, जेड़ा खाली सुनदा आ, गाना गाना सिर्फ एदा नहीं आ, मतलब परमेश्वर की महिमा है, गाना किदी महिमा है, और उस गल नू पूरा करना किदी आशीष है, गाना जो असी गाने आ प्रभु की महिमा दे लई तो उहदी महिमा है, पर गान तो बाद उन्हां शब्दां नू सुन तो बाद असी जदों अपने जीवन च पूरा करदे आ ते तुहाडी आशीष तुहानू मिलदी है। बोल दो किन्नू मिलदी आ? ओ आशीष तुहानू मिलनी है, क्योंकि सुन तो बाद तुसी मंग रहे हो, बोलन का मतलब सुन का मतलब तुसी कह रहे हो, अगर तुसी सुनिया जिवें प्रभु ने कहा मैं तुम सुनने वालों से कहता हूं, जिसके कान हो वह सुने, मतलब इस तरह क्यों प्रभु ने कहा? इस तरह उन्होंने इसलिए कहा क्योंकि सुन तो बाद इंसान वो किदी इच्छा नु पूरा करता, बोलो, वो उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर की इच्छा नु पूरी करता है ना। तो खाली असी गाना नहीं है, उन्हें गल्लां नु अपने जीवन च की करना, पूरियां भी करना, नहीं तो अगर पूरा नहीं होएगा, बोलो, मैं थोड़े दिन मैं पहला फील्ड च थोड़ा मिलिया किसी नु, और मेरी गल हुई किसी नाल, तो मैं प्रभु दे बारे दस रहा सी, है ना, मतलब कि साडा उस प्रभु दे नाल की रिश्ता आ, और उन्हें साडे लिए की किया, सानू समझ होना चाहिए ना, उन्हें साडे लिए की किया, तो कहते बड़ा कुछ किया, तो मैं डिफरेंट द
दस रहा सी, कुछ फर्क दस रहा सी, पर उन्होंने समझ नहीं आई। तो मैं उन्होंने कहा अगर सोचो प्रभु ना करे तो फिर, बोले क्यों नहीं करेगा, की करेगा, मर्जी का मतबल वो करे ना करे, मैं की फिर भी किदे नाल चलना, मेरे को कुछ होवे, मैं बीमार हाँ, मैं कुछ भी हाँ, किद्दां भी हाँ, मैं मेरी जेब च पैसा हैगा जां नहीं, मेरा कारोबार आ, पर तुसी किदे वचन नूं चेते रखना, क्योंकि परमेश्वर दे वचन च लिखिया मैं तुहानूं कहना आनंद करो, मैं फिर कहना आनंद करो, क्योंकि खाली सुनिया आ पूरा नहीं किया, खाली सुनिया आ, क्योंकि परमेश्वर ने कहा मैं कहना आनंद करो, मैं फिर कहना, तो किसी भी गल की चिंता कित नहीं, परमेश्वर ने कहा कि अगर तुसी बीमार हो, बोलो कित भी परमेश्वर ने इस तरह नहीं लिखा कि अगर तुसी बीमार हो तो तुसी रेस्ट करो, अगर तुहाडे कोल पैसा नहीं है तो तुसी रुको, लिखिया इदा कित कित भी नहीं लिखा, है ना, परमेश्वर ने कहा आनंद करो तो किसी भी गल की चिंता, बस समय असमय की रहो तैयार रहो, समय असमय ये तो समा आ, अज की आ समा, तो समय दे विच किदां तैयार रहना, अगर नहीं भी समा आ, बोलो नहीं भी आ, अगर परमेश्वर दी वल्लों कोई मैसेज आउंदा तुहानू, मैसेज आउंदा आ, हाँ इस दिन ये प्रोग्राम आ, तो तुसी सब कम छड़ के की हो जाओ, तैयार हो जाओ, समझ नहीं, क्योंकि तुहाडी तैयारी ही इस जगह ते तैयारी, अगर तुसी इस धरती दे उपर तैयारी नहीं कीती तो स्वर्ग च तुहानू जगह, तुहाडी धरती ते तैयारी है, तुहाडी धरती ते तुसी मेहनत कर रहे हो प्रभु दे लिए, उहदी हर आग्या हर मर्जी उहदी हर इच्छा नूं पूरा कर रहे हो, तो तुहाडे लई तुहाडा धन कित्थे इकट्ठा हो रहा, कित्थे इकट्ठा हो रहा, स्वर्ग च इकट्ठा हो रहा, और जो इंसान बुद्धिमान आ, बोलो की आ, जो इंसान बुद्धिमान आ उन्हूं पता मैं इस जीवन च की इकट्ठा करना है, बोलो बुद्धिमान इंसान नूं पता कि मैं इस जीवन च की इकट्ठा करना है, अगर मान लो तुहानूं किसी गल की समझ नहीं आती, मैं और ये टीम बच्चे कादे लई आ, समझ नहीं आ, तुसीं पुछो भी आ गल की समझ नहीं आ रही, कि नहीं आ रही, मैनू इत्थे बैठे हाँ मैनू समझ नहीं आती, मेरे जीवन च ये प्रॉब्लम आ, मैं दसो मैं की करा, मैं रोज किस तरह की करा, अगर तुसीं अपने मन नूं नहीं खोलोगे, अपने जीवन दीयां गल्लां नहीं शेयर करोगे, नहीं शेयर करोगे तो किवें होएगा, क्योंकि प्रभु ने कहा मंगोगे दिता जाएगा, जो डॉक्टर कोल असीं जाने हैं तो डॉक्टर अगे अपने पूरा चिट्ठा अपने जीवन का सिर तो लैके पैरों तक की होंदा है सारा दस दें, दसते कि नहीं दसते, इस तरह ही अपने मन में कि अगे दस खोलना पेगा, पर कभी कभी अंधकार की पाप की शक्ति सानू रोकती है, की करती सानू रोकती है, थोड़े मन रोकती है, तुम गल नहीं कर पाओगे, मैनू मिल नहीं पाओगे, समझते हो, समझने हो, तो गल नहीं कर पाओगे क्योंकि रोके रहेगा शैतान, तुहानू रोक के रखेगा, अगर किसी नूं आशीष मिल गई है तां भी उहनू रोकेगा, अजकल कई लोग चंगा होने तो बाद आशीष पाउण तो बाद वो रुक जाते, वो शायद सोचते हैं कि मैं मेरा जीवन सिर्फ बस मेरा हो गया, नहीं वो शुरुआत आ, बोलो की आऊँ, वो जीवन की शुरुआत है, तुहाडे अगर तुहाडे जीवन च ब्लैसिंग आ गई, आशीष आ गई, प्रभु ने तुहानू बीमारी तो चंगा करता है, बोलो की करता, तो तुहाडे जीवन की शुरुआत आ, अगे अगे प्रभु दे नाल चलन दे नाल उहदे वचन नूं पूरा करन दे नाल अगे अगे की होण वाला आ तुहानू पता नहीं है, बोलो तुहानू पता इस गल तो, अगर तुसी इस गल तो वाकब हो अवेयर हो तुहानू पता आ कि मैं प्रभु की इच्छा नूं मर्जी नूं पूरा करन दे नाल मेरे जीवन च मैनू की मिलन वाला आ, इस जीवन च की मिलन वाला, इस जीवन तो बाद मैनू की मिलन वाला आ, क्यों प्रभु ने कहा सी मैं
मैं अपनी इच्छा नहीं, मैं अपने भेजन वाले की इच्छा इस जगह च की करना आ पूरा करना, समझते हो। तो सानू भी इस संसार के नालों की किया उन्हें वक् किया, तुम बोलो की किया तो उन्हें क्या संसार के सदर्श ना बनो, जो इस युग के रूप जहे ना बनो, जो संसार करता तुसी ना करो, तुसी परमेश्वर की हर गल की अहमियत नू अपने जीवन च समझो और उस संसार जियो। बोलो की करो, अपने मन नू उस अनुसार तैयार करो कि सानू केड़ा जीवन मिलने वाला है। अगर सानू पता नहीं है केड़ा जीवन मिलने वाला तो साड़ी कोई तैयारी नहीं है। बोलो, अगर तुहानू पता मैनू केड़ा जीवन मिलने वाला है, प्रभु मैनू केड़ा जीवन देने वाले आ, समझ नहीं आ। असी सोचते शायद बस इन्ना ही है, जो कुछ है बस इन्ना ही है। बोलो की आ, पर इस तो बाद भी एक जीवन है जिहड़ा तुहानू मिलने वाला है। इस जीवन दे लई, इस जीवन दे लई तो प्रभु ने अपना बलिदान दिता सूली ते, ताकि उदे कंगाल हो जान तो तुसी की हो जाओ तनी। तुहाडी हर घटी परमेश्वर ने महिमा सहित की कीती आ, पूरी कीती आ। पर इस समय तुसी अपने मन नू तैयार करना है प्रभु दे लई, समझ रहे हो। अगर तुसी ए तैयारी, अगर तुहाडी तैयारी हल्के च आ, बोलो की है तैयारी, क्योंकि तुहाडे अंदर एक खिच चाहीदी आ, खिच प्रभु दे लई, उस प्रेम चाहीदा। जदों इदां दा खिच ए प्रेम होएगा, जिवें अन्ना जिहड़ा किनारे ते सड़क ते बैठा सी, समझदे आ, अन्ना जिहड़ा किनारे ते बैठा सी, जदों नूं जदों प्रभु ते बारे उन्ने सुनिया तो उहदे अंदर किन्नी ओह खिच आ गई, की आ गई, किन्नी आ गई ओह खिच, आई कि नहीं आई। अगर आई ना होंदी, बोलो, तो उन्हें चंगा होना सी। अगर वो जिद ना करता, वो अपने मन नू ना खोलता, तो उन्हें चंगाई पानी सी। इस तरह 12 साल की स्त्री ने, क्योंकि उन्होंने अंदर किदे प्रति खिच आई जिहड़ी साढ़े अंदर नहीं आती। जिस दिन आ जाएगी तो हर गल समझोगे, की करोगे, उहदी हर गल नू समझोगे और पूरियां करोगे और उदा चलोगे जिवें किहदी इच्छा है। फिर तुसीं अपनी इच्छा नहीं, अपने हिसाब दे नाल नहीं, कदी कदी असीं अपने हिसाब दे नाल चलदे हां, ना असीं अपने हिसाब दे नाल, ना मौसम दे हिसाब दे नाल चलना, असीं किहदे प्रेम दे हिसाब नाल चलना, जिन्हें साडे ते अपार किरपा नू की कीता, साडे उत्ते प्रकट कीता, कीता कि नहीं कीता, कीता है ना। आओ अपनी अखां नू बंद करो और असीं सब प्रार्थना चाहवांगे, सब प्रार्थना चाहवांगे और बोलो परमेश्वर अज, सब प्रार्थना चाहो और बोलो कि हे सर्वशक्तिमान परमेश्वर, अज मेरे मन नू खोल, मेरे दिल नू खोल, मेरे परमेश्वर खोल, मेरे यहोवा परमेश्वर, तू महान परमेश्वर आ, तू सर्वशक्तिमान आ, तू सब कुछ करने की शक्ति रखदा मेरे परमेश्वर। सब सब खोलो अपने दिल नू कि परमेश्वर तू सब कुछ करने की शक्ति रखदा। इस दुनिया दे विच तेरे लिए कोई भी काम औखा नहीं है मेरे यहोवा परमेश्वर। अज अज तेरा पवित्र आत्मा मैंने छुए, अज मेरा मन खुल जाए, मेरा दिल खुल जाए, मेरे जीवन तो पाप ते बंधन टुटन, हर वो प्रॉब्लम, हर परेशानी, हर वो क्लेश, हर वो बीमारी दे आत्मा मेरे जीवन चो अज छड के जाए। अज मेरी बुद्धि, मेरा मन, मेरी समझ खुल जाए। अज तेरा महान वचन परमेश्वर मेरे जीवन च 100 गुना फल लेके आए। धन्यवाद करो, प्रेस करो, परमेश्वर की महिमा करो, क्योंकि समय तुसी सारे परमेश्वर की प्रेजेंस से हाजूरी विच जे और परमेश्वर एक एक दे मन नू वेख रहा है, एक एक दे मन नू परमेश्वर वेख रहा और निश्चय ऐसा वो कर चुका, क्योंकि यहोवा आ वो सर्वशक्तिमान आ और उहदी मौजूदगी अज साडे विच आ। अगर परमेश्वर की मौजूदगी तुहाडे साथ आ, अगर होली स्पिरिट पवित्र आत्मा अगर तुहानू छुएगा, अज छुएगा, तुहाडा मन खुलेगा, तुहाडे जीवन च बेदारी आएगी, पाप दे बंधन टुटणगे, घराने चेंज हो जाणगे, जीवन बदल जाणगे, सब परेशानियां तुहाडे जीवन च चलिया जाणगियां। इस यहोवा सर्वशक्तिमान परमेश्वर का हर एक विश्वास करने वाले दे नाल वादा आ, हर एक विश्वास करने वाले दे नाल परमेश्वर का वादा आ। इसलिए बोलो कि परमेश्वर
आज तेरा बड़ा मसा मेरे जीवन में काम करे, आज तेरा बड़ा मसा मेरे जीवन में काम करे, आज बड़ा में जीवन मसा मेरे जीवन में काम करे। हर सुस्ती का आत्मा, हर आलस की आत्मा, वो सुस्ती की आत्मा, आलस की आत्मा मेरे जीवन को छोड़ कर जाए, और परमेश्वर मेरा मन खुल जाए, मेरा दिल खुल जाए आपके बड़े मसे के बड़े प्रेम के लिए। परमेश्वर आपको धन्यवाद देते हैं। अब महान परमेश्वर सर्वशक्तिमान हो और आप सब कुछ करने की शक्ति रखते हो मेरे परमेश्वर। खुलो खुलो अपने मन, सब खोलो, मुंह खोल के अपने अपने मुंह खोल के सर्वशक्तिमान परमेश्वर नाल अपने मन दिया गलान करो। अरे सो बाबा ली शकारा रिया सीनिया दिनी सो री सा बाबा बाबा ली सो कोरिया रिया सी में मिनिया लाई शो कोरिया रा रा बाबा बाबा दी हो री सा बाबा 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 दी संग नियो लो री सा बाबा बाबा। धन्यवाद परमेश्वर, धन्यवाद परमेश्वर आज कि आपकी प्रेजेंस के लिए, आपकी मौजूदगी के लिए अपने जीवन से परमेश्वर को धन्यवाद दो। परमेश्वर मेरा मन खुले, मेरा दिल खुले मेरे परमेश्वर, आज आपका बड़ा मसा मेरे जीवन में काम करे, मुझे अपने पवित्र आत्मा के प्रेम से उस आनंद से भर मेरे प्रभु, आज मुझे पवित्र आत्मा से उस आनंद से भर मेरे प्रभु, आज मुझे भर मेरे जीवन के विचारों को, मेरी सोचों को, मेरे सपनों को मसीह में सुरक्षित कर, मेरे मन के विचारों को, मेरे ख्यालों को परमेश्वर आज तू सुरक्षित करने वाला है, आज तू मेरे जीवन को बदलने वाला है, जो पिछले दिन ही मेरे जीवन में नहीं हुआ आज परमेश्वर मेरे जीवन में पूरा हो, आज मेरे जीवन में पूरा हो मेरे परमेश्वर। मुझे हर बात आपकी समझ आए, आपकी बातों के लिए समझने के लिए मैं मांगती हूँ, मैं मांगता हूँ परमेश्वर आपकी एक एक बात मेरे जीवन में समझ आए, समझ के लिए अपने मन को परमेश्वर के पास लेकर जाओ कि परमेश्वर मुझे सब बातों की समझ आए, आज मांगो तो दिया जाएगा। बोलो कि मुझे समझ आए परमेश्वर हर बातों की, मुझे समझ आए और तेरे पवित्र आत्मा मेरे जीवन में काम करे, यीशु के नाम से मेरी सोचों को, मेरे मन के विचारों को आज प्रभु ले, मेरे मन को विचारों को आज ले मेरे प्रभु, और जो मैंने सोचा तो उससे बढ़कर करने वाला है, जो मैंने सोचा अपने जीवन में तू उससे भी बढ़कर करने वाला है, और निश्चय तू ऐसा महान परमेश्वर है, और मेरे जीवन से तू मेरे सोचने और मेरे समझने से बढ़कर कर चुका है परमेश्वर। तू महान है, तू सर्वशक्तिमान परमेश्वर है, तेरी चाहत है इस दुनिया के लिए कि पूरी दुनिया बचाई जाए, और परमेश्वर मैं तेरी हजूरी में हूँ, मैं तेरी पना में हूँ, हे मेरे परमेश्वर, हे मेरे परमेश्वर, आज आपका बड़ा मसा मेरे जीवन में काम करे, मेरे जीवन में काम करे, आज तेरा बड़ा मसा मेरे जीवन में काम करे। लियो सो री सा बाबा बाबा लिखो री सानिया लिहो री सा बाबा। धन्यवाद, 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 धन्यवाद यीशु के नाम से, आमेन। अगर असी हर समय अपने मन नू किदे नाल तैयारी च बैठांगे, क्योंकि परमेश्वर ने की किया, मेरे आनंद विच की रहो, आनंदित रहो, समझने हैं? तो एक भी सोच नाल असी सानू सोचन दी लोड़ नहीं है, मेरे को ले नहीं है, वो नहीं है, क्योंकि प्रभु ने क्या तुहाडा स्वर्गीय पिता जानदा है, सब कुछ जानदा, इसलिए सिर्फ तुसी अपने मन नू किदे नाल तैयार करना और किदे नाल जीन दा फैसला करना, और खूब आनंद नाल इस जीवन दा आनंद लो। ठीक है, ओके, असी वर्शिप जावांगे और खूब असी सारे वर्शिप अज असी वर्शिप कैसे करांगे, अज असी वर्शिप पूरे झूमदे होए, नचदे होए, हत्थां नू हलाउंदे होए। हेलो हेलो, तो ठीक है जी, सर्वशक्तिमान परमेश्वर जी का बड़ा धन्यवाद मसीह गुरु यीशु जी के सामर्थी और पुत्र नाम दे विच इस भजन दे लई।
मेरे गम दिया पंडा टोनो वाले मेरे गम दिया पंडा टोनो वाले मेरे प्यारे it
Yeah.
साथ परमेश्वर साड़ी खातिर सब दुख चले उन्हों कोड़े पे थुकिया गया कंडियां दा ताज पाया गया सूली ते लटकाया नेचे मारे और सब तो बड़ी गल के परमेश्वर ने साड़ी खातिर शर्मिंदगी नू उठाया वो भी निर्दोष होके और आज वो साडे लिए कंगाल बनया ताकि असीं धनी हो जाइए और सचमुच वो सच्चे परमेश्वर ने ये सब कुछ सारी दुनिया दे लई सारे जगत दे लई सारियां कौमां दे लई ये सब कुछ जर के मर के और तीसरे दिन जिंदा होके साडे न्याओ दे लई स्वर्ग दे विच बैठा और सचमुच सानू देख रहा कि अगर मैं तुहाडे लई इन्ना कुछ कीता अज मेरे लई की करदे हो मेरे लई की जरदे हो अगर मैं तुहाडे लई इन्नी मार खाधी इन्ना कुछ करिया और सचमुच महान परमेश्वर है और साडे नाल है मेरी खाती सब कुछ करे तू ही
सब अपने हाथों को हलाते हुए अपने हाथों को रूह और आत्मा से भरते हुए वर्शिप करेंगे। अपने हाथों को हलाते हुए रूह और आत्मा से भरकर वर्शिप करेंगे। वर्शिप में अपने पाप के बंधनों टूटते दिल से मन से अपने मन को बोलो आज आमीन। इस भजन में जिनको अभी तक होली स्पिरिट पवित्र आत्मा नहीं मिला, क्या नहीं मिला? होली स्पिरिट। अगर वो आज इस भजन में वो अपने मन को, चाहे वो पहली बार क्यों नहीं आया, पर वो अगर आज वो मांगेगा पवित्र आत्मा की सामर्थ की उस बारिश को, क्या मांगेगा? तो यहोवा सर्वशक्तिमान लिखा, वो काश के जरोखे तुम्हारे लिए खोलेगा। और जिसके और उसके लिए खोलेगा जिसका मन प्यासा है। बोलो, जिसका अभी तक जिसको होली स्पिरिट पवित्र आत्मा का दान नहीं मिला। और होली स्पिरिट कब मिलता है? जब आप पूरे मन से दिल से ये विश्वास करते हो कि यीशु मेरा गुरु और प्रभु है, जिसको परमेश्वर ने मुर्दों से जीवित किया। क्या किया? और हृदय से मान लेते हो, मतलब मान लिया तुसी, तो निश्चय उदार उस पाप तो मुक्ति छुटकारा और परमेश्वर दी सामर्था हर एक विश्वास करने वाले नु परमेश्वर ने एक गिफ्ट देता है, दान देता है। की देता? बोलो, एक गिफ्ट या ए दान या पुत्र आत्मा दा की तोड़े ली दान या। हुन इस गिफ्ट दे लई तुसी अपने मन नु, अपने अत्ता नु, अपने दिल नु खोल दियो ए उस रूपारिक्ति बारिश नु मंगना अपने जीवन कि परमेश्वर आज तेरा होली स्पिरिट मेरे जीवन च काम करे और मैं भी रूह और आत्मा नाल। और जो पर देखना जे इंसान जो जो भी इस तरह उस अनुसार करेगा, आज जो दे अंदर बहुत सारे उन शब्द अन्य भाषा दे शब्द, बोलो गैर भाषा दे शब्द उन्हां दे मुंह दे विच आ जाएंगे, दिलां च, और वो पवित्र आत्मा नाल भर जाएंगे और बोलना शुरू हो जाएंगे। आओ सिफर इस वर्शिप सॉन्ग च पूरा दिल लगाएंगे, पूरे रूह और आत्मा से भरेंगे। तो ठीक है, सर्व शक्तिमान परमेश्वर धन्यवाद कर दिया इस भजन लिए, यीशु मसीह सामर्थ्य और पवित्र नाम च। पाक रुकी बारिश मांगो दुआ में हाथ उठा के सारे, पाक रुकी बारिश मांगो दुआ में हाथ उठा
आज मांगो वो अभिषेक मांगो, खुलू के परमेश्वर तेरा अभिषेक मेरे जीवन में आए। अशु मुझे मांगो उस सामर्थ को, मांगो अपने जीवन में वो सामर्थ शक्ति को, मांगो अपने जीवन में। अपने हाथों को हिलाते हुए, झूमते हुए, नाचते हुए, अपने हाथों को हिलाते हुए रूह और आत्मा से भर जाओ।
को प्रभु हील कर रहा, हमको चंगा कर रहा है। जो मन लगा रहे वो हील हो रहे, वो चंगे हो रहे हैं। मैंने बोला वो चंगे हो रहे हैं, उनके जीवन से हर प्रॉब्लम जा रही है उनको छोड़कर। यो सोरिया रखा बाबा बानी सदरिया का लिहोरी सबा आत्मा ने छुआ। कितनों को आज आत्मा ने छुआ? जब आत्मा आपको छूता है तो पता क्या होता है, जीवन की हर कमजोरी, हर सोच जीवन को छोड़कर चले जाती है। क्योंकि यही परमेश्वर का मसा है। क्योंकि मांगोगे तो प्रभु ने क्यों कहा, दिया चाहिएगा, समझते हो? क्योंकि मांगना पड़ेगा। अगर परमेश्वर का मसा हमारे जीवन में काम करे तो मैं दुनिया की चिंता नहीं होगी, किसी भी चीज का डर नहीं होगा, किसी भी चीज का हमारा मन हमें दोष नहीं देगा। अगर आप रूह और आत्मा से भर जाओगे, किससे भर जाओगे? रूह और आत्मा। इसलिए क्यों परमेश्वर ने अपने वचन में कहा कि शरीर के काम भी प्रकट हैं और आत्मा के भी। बोलो, शरीर के काम भी और आत्मा भी। और आत्मा के फल क्या हैं? जिनको पता है आत्मा के फ्रूट्स, वो फल वो मांगेगा और परमेश्वर उनको देगा, समझते हो? और उनको मिलेगा। बोलो, क्या मिलेगा उनको? मिलेगा। थोड़ा जिसको आत्मा ने छुआ मुझे थोड़ा बताओ क्या हुआ। जिनको आत्मा ने छुआ वो कुछ ऐसे एक दो जन कुछ बताना चाहेंगे, कुछ जिनको आत्मा ने छुआ क्या फील हुआ आज? मैं एक बार पौड़ियां चढ़ जाती हाँ, दूसरी बार मैं चढ़ नहीं सकती, मैं बह के जाके तो फिर मैं सह लैके फिर चढ़ती हाँ। अज मैनू एहोजा परमात्मा ने छुआ कि मैनू बहुत ही वधिया कर दिता है, बहुत ही वधिया। मैं कुछ दस नहीं सकती, धन्नवाद ही नहीं कर सकती कि इन्ना धन्नवाद है परमेश्वर का, बहुत धन्नवाद है परमेश्वर का।
ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਰੂਹ ਵਿੱਚ ਨੱਚ ਰਹੇ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਉਹ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਫੀਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪਾਸਾ ਸੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਰਦ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਦਰਦ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਹਰ ਦਮ ਮੈਨੂੰ ਘੁੱਟਦਾ ਹੀ ਰਹੇ ਕੋਈ ਤਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਇੰਨਾ ਕੁ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀਤਾ ਵੀ ਨਾ ਜਾਵੇ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਆਮੀਨ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਗੁਰੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਕਹਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਿਹੜੇ ਅੰਧਕਾਰ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਆ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜਿਹੜੇ ਦੁਖੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰੋ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਖੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਦਿਓ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਬਸ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਰੋਵਾਂ ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਇਹ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜੋ ਲੋਕ ਅੰਧਕਾਰ ਵਿੱਚ ਨੇ ਕਾਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮੰਗ ਰਹੇ ਸੀ ਇਸ ਮਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸਭ ਲੋਕ ਕੀ ਆ ਜਾਣ ਇਸ ਆਨੰਦ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਔਰ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਗਲੀ ਮਹੱਲਾ ਬਚ ਜਾਵੇ ਬੋਲੋ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏ ਬਚਾਇਆ ਜਾਏ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਔਰ ਜੋ ਜੋ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਉਹ ਪਾਉਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪਾਉਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਚਿੰਤਾ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਲਵੰਤ ਕਰਦਾ ਜੋ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪ੍ਰਭੂ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਜੀਵਨ ਬਚ ਚੁੱਕਿਆ ਮੇਰੀ ਹਰ ਘਟੀ ਮੇਰੀ ਹਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਯਹੋਵਾ ਪੂਰੀ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਹਾਂ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜੀ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਏ ਸੀਗੇ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਔਰ ਸ਼ੋਲਡਰ ਦੋਨੇ ਦਰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਔਰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਨੱਚ ਰਹੀ ਸਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰ ਰਹੀ ਸਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਰਥੀ ਸਰਵਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਸੱਚਮੁੱਚੋ ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਸਭ ਬੈਠ ਜਾਓ ਅਗਰ ਉਹਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਸਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਆ ਤਾਂ ਨਿਸ਼ਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋਏਗਾ ਬੋਲੋ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕਰੇਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਛੂਏਗਾ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਹਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨੂੰ ਹਰ ਸੋਚ ਨੂੰ ਹਰ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚੋਂ ਖਤਮ ਕਰੇਗਾ ਔਰ ਜੀਣਾ ਸਿਖਾਏਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਆ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਲਈ ਇਸ ਘੜੀ ਦੇ ਲਈ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਟੈਸਟਮਨੀ ਕੁਛ ਗਵਾਈਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਂਗੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹਨਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਵੀ ਪ੍ਰਭੂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਗਵਾਹੀ ਟੈਸਟਮਨੀ ਆਪਣੀ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਕਦੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਟੈਸਟਮਨੀ ਆਪਣੀ ਗਵਾਹੀ ਨੂੰ ਛੁਪਾਏ ਨਾ ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਨੂੰ ਕਰੇ ਔਰ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਕਰੇ ਕੀ ਕਰੇ ਉਹਦੀ ਮਹਿਮਾ ਨੂੰ ਔਰ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਨ ਨਾਲ ਸੁਣੇ ਠੀਕ ਆ ਔਰ ਜਿੰਨਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਟੈਸਟਮਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਿਖਾਈ ਆ ਉਸ ਸਾਈਟ 'ਤੇ ਆ ਜਾਓ ਜਲਦੀ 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 ਆ ਜਾਓ ਜਲਦੀ ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤ ਕਰਾਉ सब ध्यान से सुनेंगे सब ध्यान से बिल्कुल चौकसी करेंगे हम तो ठीक है जी मैं परमेश्वर का बहुत सारा धन्यवाद करदा प्रभु यीशु मसीह के नाम च और इन्हों का नाम बिंदर आ और ये झंडिया तो आए ने ये दसते पे ने कि इन्हों के रिश्तेदार किसी की मरग होगी और इन्होंने जाना सीगा और इन्हों को कोई भी पैसा नहीं सीगा और इन्होंने परमेश्वर का वचन याद सीगा परमेश्वर तुहाडे वचन च लिखिया कि तुसीं हमेशा ही लाभ दे लई सोचदे हो पिता परमेश्वर और मेरी जो भी कमी आ परमेश्वर तुसी पूरा कर चुके हो और इन्होंने प्रार्थना की यहोवा परमेश्वर अगे और परमेश्वर ने इन्हां दे लई दो सोने दियां मुंदरियां और 5000 रुपए का कैश का इंतजाम किया यीशु दे नाम च और इस गवाही दे लिए यहोवा परमेश्वर दा धन्यवाद कर दे थोड़ा बताओ धन्यवाद कर दे पिता परमेश्वर दा प्रभु यीशु मसीह दे नाम दे विच
ਮੇਰੀ ਗਵਾਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਨਨਾਣ ਦੀ ਸੱਸ ਮਰ ਗਈ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਲਈ ਮੁੰਦਰੀਆਂ ਲੈ ਵੀ ਮੁੰਦਰੀ ਪਾਇਓ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਦਾ ਵੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਨਹੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਸਾਡੇ ਲਈ 5000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮੁੰਦਰੀ ਚਾਹੀਦਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਰਗ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮੁੰਦਰੀ ਅੱਛਾ ਇਕੱਠ ਤੇ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਠੀਕ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮੁੰਦਰੀ ਚਾਹੀਦੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਦੋਵਾਂ ਮੁੰਦਰੀਆਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਮੈਨੂੰ ਵਚਨ ਬਾਰ ਬਾਰ ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੋਂ ਬੋਲਦੀ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵਚਨ ਵਿੱਚ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਨੀ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਾਭ ਦੇ ਲਈ ਸੋਚਦਾ ਸੱਚਮੁੱਚ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਨੇ ਸਾਡੇ ਦੋਵਾਂ ਮੁੰਦਰੀਆਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਔਰ 5000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਵੀ ਉਸੇ ਸਮੇਂ ਤੇ ਪੈਰ ਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਮੰਗਦੇ ਆਮੀਨ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਗੁਰੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਸਮਰਥੀ ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਔਰ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਚਰਨਜੀਤ ਦੇ ਵੱਲੇ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੁਛ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਖਾਂਸੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਤਾਂ ਸਰ ਜੀ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜੀ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਐਵੇਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਵਾਈ ਫੋਨ 'ਤੇ ਔਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਮੋਢੇ ਦੀ ਦਰਦ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਖੱਬੇ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀ ਲਈ ਕਰਾ ਰਹੀ ਸੀ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਨ ਤੋਂ ਲਿਆ ਔਰ ਉਹਦੀ ਵੀ ਖਾਂਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਮੋਢੇ ਦੀ ਦਰਦ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਉਸੇ ਸਮੇਂ ਬਿਲਕੁਲ ਦੂਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਂ ਵਿੱਚ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਦਿਲ ਸੇ ਤੋ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਪ੍ਰਵੀਨ ਹੈ ਝੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਜੀ ਜੋ ਭਾਬੀ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੇਸ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਸੀਗਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੀਪੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਧਾ ਸੀਗਾ ਔਰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਕੁਛ ਵਧੀਆ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਔਰ ਕੇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਨੋਰਮਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਔਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਕੇ ਅਡੇ ਤੋਂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਜੋ ਬੀਪੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਉਹ ਤੋਂ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦ ਕੀਤਾ ਔਰ ਕੇਸ ਜੋ ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ ਕੀਤਾ ਔਰ ਬੇਟੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬਲੈਸ ਕੀਤਾ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜਵੀਰ ਦੇ ਝੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਵੀ ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਕੋਲ ਆਪਣੇ ਗਏ ਹੋਏ ਸੀ ਔਰ ਐਵੇਂ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਈਕ ਦਾ ਜੋ ਚੱਲਦੀ ਬਾਈਕ ਸੀ ਉਹਦਾ ਕਿ ਟਾਇਰ ਜਿਹੜਾ ਫਟ ਗਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਵੀ ਇੱਕਦਮ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਜੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਔਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੇ ਇਸ ਗੱਲ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 3 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਲੀਡਿੰਗ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ ਔਰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਜੋ ਔਰ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਜੀ ਨੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਂ 'ਚ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਚਰਨਜੀਤ ਹੈ ਲੱਦੇਵਾਲ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਸੀ ਤੋਂ ਵੱਧ ਅੱਧਾ ਕੁ ਘੰਟਾ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ ਔਰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਦੀ ਜੋ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇੱਥੇ ਸੰਗਤੀ ਰੱਖੀ ਆ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਵਾਸਤੇ ਤੋਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਆਏ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਅੱਗੋਂ ਮੰਗਿਆ ਤੋਂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੋਂ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਮੈਂ 2 ਘੰਟੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੁਕੋ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਫਰਾਈਡੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਅਸੀਂ ਰੱਖੀ ਆ ਲਾਸਟ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਆਪ ਨੂੰ ਅਗਾਹ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ 1 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹਾਂ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਆਏ ਸੀ ਪਰ ਸਭ ਦੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ ਬੋਲੋ ਕੀ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿ ਗਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਕੀ ਸੀ ਉਹ ਮੀਟਿੰਗ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਮੀਟਿੰਗ ਰੱਖੀ ਗਈ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਅਤੇ ਵਚਨ 'ਚ ਕੀ ਨੇ ਔਰ ਇਹੀ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਸਾਮਰਥ ਆ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਔਰ ਇਹੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਆ ਬੋਲੋ ਕੀ ਆ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਔਰ ਵਚਨ ਜਿਹ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹਾਂ ਔਰ ਇਹ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਤਾਕਤ ਆ ਸਾਮਰਥ ਆ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਕਰੇਗਾ ਅਤੇ ਵਚਨ ਨੂੰ ਖਾਏਗਾ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਨੂੰ ਕਰੇਗਾ ਅਤੇ ਵਚਨ ਨੂੰ ਖਾਏਗਾ ਜਿਵੇਂ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ ਵੀ ਕੀ ਆ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਔਰ ਵਚਨ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਔਰ ਸਮਝਣਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਉਹ ਮੀਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਰੱਖੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਔਰ ਜੋ ਲੋਕ ਬਣੇ ਰਹਿਣਗੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕੀ ਰਹਿਣਗੇ ਜੋ ਲੋਕ
मैं दस नहीं सकता तुहानू। अगर ये बच्ची एक मीटिंग सुन के जिहड़ी कहिंदी मेरे को सिर्फ 15-20 मिनट प्रार्थना होंदी सी, किन्नी है ना, थोड़ा समा प्रार्थना होंदी सी इहदे कोल, हुण किन्ना चिर, हुण किन्ना चिर, 2 घंटे करदी मैं, 2 घंटे तुसीं लगाओ साहब। एक बच्ची ने सिर्फ एको मीटिंग अटेंड की और 2 घंटे प्रार्थना ते आ गई। अगर सब तुसी इस अनुसार करोगे, क्योंकि कोई भी मसा कोई भी गल समझ, क्योंकि हर एक दान लिखिया ऊपर से आता है और अच्छे फलों के नाल लद्या हों, हर एक दान ऊपर से है और अच्छे फलों के नाल, तो फल आया कि नहीं आया। सब तो तुहाडी बीमारी, तुहाडी बरकत, जो भी चीज़ां तुहानू चाहीदियां, उस तो भी ज़्यादा वड्डा मसा ये आ, ज़्यादा वड्डी खुशी आ कि असी किहदे नाल गल्लां करिए। और जिन्हू नहीं समझ, जिन्हू इस चीज़ की समझ, जिवें प्रभु यीशु ने कहा परमेश्वर का वचन अनमोल मोती आ, ते सूरां दे अगे, सूरां दे अगे, जिवें सूर दे गल विच हीरियां दा हार पा दो, उन्हें फिर भी कित्थे जाणा, उन्हें चिक्कड़ ची जाना, कितने जाना, उन्हें उन्हें चिक्कड़ ची जाना। इसलिए जिन्हों एदी कीमत दा पता, बच्ची ने सिर्फ एक मीटिंग अटेंड की और 2 घंटे उस सर्वशक्तिमान उस प्रभु दे नाल गल्लां करनियां शुरू हो गया। और आने वाले दिनों च मैं कहा सी कि जो लोग कमजोर ने इन्हां चीज़ां च वचन और प्रार्थना च, लिखिया एलीजा साडे वर्गा दुख सुख भोगी, तुहाडे वर्गा सी, साडे वर्गा सी, पर लिखा ने गिड़गड़ा के प्रार्थना की कि परमेश्वर साढ़े 3 साल बारिश, तो लिखा वो कहण ते आकाश बंद हो गया। इन्ना वड्डा राज विच तुसीं बुलाए गए हो, तुहाडियां प्रॉब्लमां ते बड़ियां छोटियां ने, पर तुहानूं समझ नहीं इस जीवन दे सच दी, तुहाडियां प्रॉब्लमां लोग छोटियां छोटियां गल्लां नूं, मेरी जी लक चो दर्द ही नहीं जांदी, मेरे ते ऐ नहीं हो रहा, समझ रहे हैं, मेरी ते जा नहीं रही, पर तुसी बड़े वड्डे काम दे लई बुलाए गए हो परमेश्वर दे राज, छोटे काम लई नहीं बुलाए गए। पर उहदे लई सब तो पहला तुहानूं तैयार होना पएगा, की करना पएगा, तैयार होना पएगा और अपने मन नूं तैयार करना पएगा किहदे वचनां नूं, क्योंकि जो लोग अपने आप प्रार्थना नहीं कर रहे, कर सकते अपने घर च, मैं जानदा नहीं कर सकते, पर इस जगह पर जदों मैं और ये टीम वाले बच्चे इस जगह पर सब तुहानूं उत्साह देणगे, की देणगे, कोयला अपने आप नहीं मगदा, उन्हें फूक दो, समझने, कोयले नूं फूक दो तो मगदा कि नहीं मगदा, बस इत्थे उही सिस्टम है तुहाडे लई। और जिन्हें लोग बनगे उस इस मीटिंग दे विच, हाँ फिर आ रही है इस मीटिंग इस महीने, और मैं चाहुंना कि हर कोई जो नहीं भी आए उन्हें भी आगाह करना इस मीटिंग दे लई, तुहाडे किन्ने भी जरूरी काम क्यों नहीं आ, तुहाडा नुकसान, तुहानूं लगदा मेरा नुकसान हो जाना, आ जाओ, प्रभु कुछ नहीं होंगे है, जो तुहानूं लगेगा मेरा नहीं मेरा गुजारा नहीं होना, अज जाके मेरा गुजारा, तुसी आ जाओ, बोलो, तुहानूं दुगनी आशीष देगा, बोलो की करेगा, योर से तारीफ करेंगे इस बात को, दिल से, ये बड़ी महिमा है परमेश्वर। तो प्रेरित जी इन्हां दा दीपा मक्खन मिट्टी तो आए ने, दसदे पए ने कि इन्हां दे पति 2 महीनों का बहुत ज़्यादा में शराब पीते सी और इन्हां दे नाल लड़ाई झगड़ा भी करते सी और इन्हां नूं मारदे कुटदे सी और कहिंदे कि मेरे बच्चों नूं भी मारदे कुटदे सी, मेरे पति और बहुत ज़्यादा में परेशान सी और ये सत्संग विच बने रहे और कहिंदे मैं प्रार्थना करती रही, आप ही इन्होंने खुद प्रार्थना करते रहे और हुण इन्हां दे पति ने एकदम शराब छड्ड दित्ती आ और कहिंदे जे उह मैनूं मारदे कुटदे सी हुण मेरे बच्चों नूं बहुत ज़्यादा प्यार भी करते ने और साढ़े घर विच हुण बहुत ज़्यादा खुशी आ और इन्हां नूं कहिंदे ने कि तुसीं हमें प्रार्थना ते बैठिया करो और मेरा भी मन आ कि सत्संग ते जाणा वा और इन्हां दी चाहत आ कि जो इन्हां दे पति नूं छुट्टी नहीं मिलदी काम तो इन्हां दे पति नूं छुट्टी मिल चुकी और भी साढ़े नाल की आ सत्संग ते आ चुके ने और ये जो बच्ची आ इन्हें दसिया वा कि एवं अग बाल रही ही तो अचानक आगे की अख दे लागे में मतलब अचानक ये वाल आ गई और यदि अख नूं वे अग लग गई और उस समय इन्हां दी मम्मी ने एवं प्रार्थना की कि परमेश्वर जी तुसीं इहदी अख नूं बिल्कुल संभाल के रख चुके जो। किस तरह अख नूं अग लग गई, चिमी थोड़ा सर जी, मतलब इन्हां दे घर कहिंदे कि एवं सिलेंडर नहीं एवं चुल्हा ही बालदे ने तो एवं अग बाल रही ही बच्ची। दिखाओ अख, दिखाओ दिखाओ अख बच्ची, हाँ
तो तुहाडे सामने है, देख रहे हो, अख समझते हो, तो की हो सकता? तुहानू पता सेक जेडे अख साडी अख आ बड़ी नाजुक है, बहुत नाजुक चीज़ है। ये अंदर वाल नालों ब्रीक वेन्स ने, वेन समझते, ब्रीक ब्रीक नाड़ियाँ ने, बोलो कि हाँ, अगर वो वाल नालों ब्रीक नाड़ियाँ भी समझ रहे हो, अगर हल्का जा उन्हों सेक लग गया तो डेड हो गया, तो बच्ची की अख बस खराब। तुहानू पता कई की अख चो जाती है, समझने इस तरह करके, एक अख ऐसी वो अपने आप इस तरह हो जाती है, वग जाती है। कैसा परमेश्वर ने एक अंग बनाया साढ़े अंदर, समझते हैं, ब्रीक वाल नालों भी ब्रीक वेन्स ने, नाड़ियाँ, अगर उन्हों हल्का ज़्यादा सेक हो जाता जा कुछ भी है, सेक तो तुहाडे सामने नज़र आ रहा, कि आ रहा, समझते हैं, कुछ भी हो सकता सी, की हो सकता सी, कुछ भी। पर यहोवा सर्वशक्तिमान ने अपने लोगों नु कहा, ना तेन नदियां डुबो सकनगियां ते ना तेरा अग कुछ बिगाड़ सके, समझते हो। तो सर्वशक्तिमान परमेश्वर साडे नाल आ, इसलिए जो लोग उहदे नाल विश्वास करदे ने की करदे ने, है ना, पर कदी कदी हो सकदा आ संसार विच लगे के, संसार विच लगे कि वो तो है, पर संसार विच एक लोग गल बोलते ने कि अगर तेरी उंगली कट गई है तो तेरा हाथ ते बचया, कि बचया तेरा हाथ ते बचया। पर साडा सर्वशक्तिमान परमेश्वर वो महान परमेश्वर आ, बोलो कि आओ, और मैं इस बच्ची नू दे लई मंगदा और बोलदा हां कि कल तक, कल शाम तक इस बच्ची दी अख बिल्कुल स्पष्ट, एकदम जरा जनामी नहीं रहेगा, बिल्कुल साफ हो जाएगा, जरा जन्ना भी नहीं रहेगा, कल शाम तक बिल्कुल चंगी हो जाएगी। तारीफ करांगे तो प्रेर जी, इन्हों का नाम कवलजीत है, लद्देवाल तो आए ने, ये दसते पे ने कि इन्हों के अंदर बड़ी चाह सी कि परमेश्वर जो धरती के उत्ते दुनिया नाश हो रही है, तुसी भी मैनू बहुत सारी नवी कलीसिया नवे जन दे चुके हो, और इन्होंने चाहत बनाई और परमेश्वर अगर प्रार्थना की, और ये दसते पे ने कि परमेश्वर ने मैनू अज नवा जन दिता और इस जन लैके आए ने, और इस गवाही के लिए यहोवा परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। सुनो, देखो कि वड्डी गल आ, ये छोटी गल नहीं आ, मैं तुहाडी बीमारी दे नालों इस महिमा नू किया वड्डा समझदा, क्योंकि प्रभु ने कहा तुहानू नहीं पता उदार बारे, मुक्ति बारे तुहानू पता, क्योंकि हर एक दा जीवन बचना, उदार पाना हर एक इंसान दे लई, इस धरती दे लई, इस धरती दे उपर किन्ना जरूरी है उदार, हर एक व्यक्ति लई उदार मतलब वो मुक्ति उस पाप तो पाना बड़ा जरूरी है। जरूरी कि नहीं जरूरी? यूहन्ना ने जो पानी ना बचस्मा दिंदा सी, कादे नाल? खाली मन फिराओ दा, कि मन फिराओ किदे तो? पाप तो। मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग दा राज नेड़े आ, और वो लोगों को पता किदा बोलना है, हे सप दे बच्चियो, किवें हे सप दे बच्चियो, तुहानू किन्ने जताया कि तुसी आके की करो, समझदे हो, क्योंकि उन्होंने भी पापा के प्राश्चित के बारे पता लगा, कि भी जो लोग मूसा की व्यवस्था के उपर चलते सी उन्होंने भी पता लगा कि यह जन किदी वालों ठहराया, बोलो किदी वालों ठहराया, परमेश्वर की वालों, और इस धरती के उपर हर व्यक्ति का उदार मुक्ति छुटकारा पाना की आ बेहद जरूरी, बोलो की आ, तुही नहीं चाहते, तुही नहीं चाहते, तुसी नहीं चाहते, मेरे मेरे भैन भरा नहीं चाहते, वो बचन बोलो नहीं चाहते, तुसी मंगोगे दिता जाएगा। बच्ची प्रार्थना करती रही कि अगे इस गवाही ली योर से तारीफ करांगे, जे बड़ी महिमा। Oh, oh, oh.
ਸ਼ਹਿਰੇ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਹ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤੁਰਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਤਸੰਗ ਤੇ ਆਈ ਹਾਂ ਔਰ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਤੁਰਿਆ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਰੀਰ ਤੇ ਲੂਤਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਤਸੰਗ ਤੇ ਆਉਣਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਟੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਤਸੰਗ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਚਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈਏ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਤਸੰਗ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਵਾ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ ਔਰ ਇੱਥੇ ਸਤਸੰਗ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਔਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਿਆ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ ਸੁਣੋ ਸੁਣੋ ਇਹ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸਾਡਾ ਝੂਠ ਵੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਸਾਮਰਥ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਬੱਚੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਟੀ ਘਰੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਕਿ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀਏ ਹੋਸਪਿਟਲ ਔਰ ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਇਸ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਸਿਸਟਰ ਨੂੰ ਸੱਚੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਮਿਲਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਹ ਦਾ ਰੋਗ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਇਹਦੀ ਹਾਲਤ ਮਤਲਬ ਸੱਚ ਹੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਅੱਜ ਹੀ ਐਡਮਿਟ ਕਰਾਓ ਅੱਜ ਹੀ ਦਾਖਲ ਕਰਾਓ ਕੀ ਕਰਾਓ ਇਹਨੂੰ ਅੱਜ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਅੱਜ ਹੀ ਐਡਮਿਟ ਕਰੋ ਅੱਜ ਹੀ ਦਾਖਲ ਕਰੋ ਅੱਜ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਸੀ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਉਸ ਦਿਨ ਜਿੱਦਣ ਇਹਦੀ ਬੇਟੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਸੀ ਕਿਉਂ ਜੀ ਸੱਚ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬਹੁਤ ਮਾੜੀ ਹਾਲਤ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਮਿਲੇ ਮੈਂ ਮੰਨਦੀ ਨਹੀਂ ਆ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਲੈ ਕੇ ਝੂਠ ਬੋਲ ਕੇ ਵੀ ਮੰਮੀ ਤੈਨੂੰ ਦਾਖਲ ਕਰਾਉਣ ਚੱਲੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਸਰ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਖੜਿਆ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਰ ਜੀ ਤੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਖੜਿਆ ਹਾਂ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਇਹਦੀ ਹਾਲਤ ਕੀ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਸੱਚ ਹੈ ਕਿ ਦਾਖਲ ਵਾਲਾ ਸਿਸਟਮ ਸੀ ਪਰ ਉਹ ਯਹੋਵਾ ਸਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਆ ਬੋਲੋ ਕੀ ਆਓ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬੈਠਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਰ ਮੈਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀਡੀਓ ਕੋਈ ਮੈਂ ਬਣਾਈ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਉਹ ਸੀਨ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆਉਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਤੋਂ ਚੰਗਿਆਈ ਪਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਨਸਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਗਰ ਮੈਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਇਹਦਾ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹਾਏ ਹਾਏ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਯੋਰ ਸੇ ਤੋ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਚਰਨਜੀਤ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸੋਰੀ ਰਣਜੀਤ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਆ ਔਰ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਇੱਕ ਸੇਵਕ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵਾਲੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਔਰ ਜਦੋਂ ਵਚਨ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਇੱਕਦਮ ਭਾਰਾ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਚਨ ਦੱਸਦੇ ਹੀ ਰਹੇ ਤੋ ਵਚਨ ਸੁਣਦਿਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰੋ ਔਰ ਜਦੋਂ ਹੀ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਤੋ ਦੁਸ਼ਟ ਆਤਮਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੈਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਉਹ ਮਤਲਬ ਕਿ ਅੱਗੋਂ ਬੋਲਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਕੌਣ ਆ ਤੋ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਹੈਗਾ ਵਾਂ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਦਾ ਵਾਸ ਕੀਤਾ ਔਰ ਮੈਂ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣਾ ਔਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗਾ ਔਰ ਅੱਗੋਂ ਹੱਸਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਔਰ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਮਾਂਡ ਕੀਤਾ ਕਿ ਚੱਲ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਇਹ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦਾ ਘਰ ਆ ਇੱਥੇ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਆ ਔਰ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਇਸ ਬੋਡੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਔਰ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸੌਂਦੇ ਸੀਗੇ ਔਰ ਨੀਂਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਸੀਗੀ ਔਰ ਜੋ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਰਦਿਆਂ ਦੇ ਹੀ ਸੁਪਨੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀਗੇ ਔਰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਰਾਤ ਦੇ ਉਹਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਔਰ ਮਿੱਠੀ ਪਿਆਰੀ ਨੀਂਦ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਫ੍ਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਸੁਣੋ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਜਦੋਂ ਕੀਤਾ ਇਹ ਕਬੂਲ ਤੈਨੂੰ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਬੋਲਣਾ ਸ਼ਬਦ ਕੈਸਾ ਬੋਲੋ ਸ਼ਾਫੀਆ
ਮੈਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ ਆ। ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਦੁਬਾਰਾ ਉਹਦੀ ਐਂਟਰੀ ਕਿਉਂ ਆ? ਕਾਰਨ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਯੇਸ਼ੂ ਮੇਰਾ ਕੀ ਹੈ, ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਮੁਰਦਿਆਂ 'ਚੋਂ ਜੀਵਤ ਕੀਤਾ ਔਰ ਹਿਰਦੇ ਤੋਂ ਮਨ ਤੋਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀਤਾ, ਉਸੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਪਾਪ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਸੇ, ਤੁਸੀਂ ਪਾਪ ਤੋਂ ਕੀ ਹੋ? ਮੁਕਤ ਹੋ, ਫਰੀ ਹੋ। ਅੰਧਕਾਰ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਦਾ, ਉਸ ਪਾਪ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਨਹੀਂ ਆ। ਪਰ ਦੁਬਾਰਾ ਐਂਟਰੀ ਕਰਨ ਦਾ ਕਾਰਨ ਇਨਸਾਨ ਖੁਦ ਆ। ਅਗਰ ਦੁਬਾਰਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਕੀ ਮਿਲੀ? ਮਾਫ਼ੀ। ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੁਬਾਰਾ ਐਂਟਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਸਮਝ ਲਓ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ, ਸਿੱਧ ਹੋਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਔਰ ਕਿਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਔਰ ਕਿਹਦੇ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਆ। ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਲੋੜ, ਕਿਹਦੇ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਆ? ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਸਭ ਕੁਛ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਪਰਿਪੂਰਨ ਹੋਏਗਾ। ਕਿਉਂ ਲਿਖਿਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਲੰਬਾਈ, ਚੌੜਾਈ, ਗਹਿਰਾਈ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਹੈ, ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਵਿੱਤਰ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੀ ਪਾਓ? ਸ਼ਕਤੀ ਪਾਓ। ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੀ ਪਾਓ? ਜਦੋਂ ਸਮਝੋਗੇ ਤੇ ਉਹਦੀ ਸਮਰੱਥ, ਉਹਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੰਮ ਕਰਦੀ। ਬੋਲੋ, ਕੀ ਕਰਦੀ ਆ? ਉਹਦੀ ਸਮਰੱਥ, ਉਹਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਕਰਦੀ ਆ? ਕੰਮ ਕਰਦੀ। ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ? ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਸਿੱਧਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੀ ਜੀਵਨ ਦੀ ਚੌਕਸੀ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ। ਕੀ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ? ਕਿਉਂਕਿ ਯਹੋਵਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਉਸ ਪਾਪ ਤੋਂ ਕੀ ਦੇ ਦਿੱਤਾ? ਛੁਟਕਾਰਾ। ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਉਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਤੋਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛੀ ਨੀਂਦ ਦਿੱਤੀ। ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਸ ਕਰਦੇ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਆਪਣੀ ਮਹਿਮਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰੇ। ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਯੋਰਸੈਲਫ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਹਦੀ ਕਿ ਮਤਲਬ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਜਾਵੇ ਔਰ ਉਹਦੇ ਜੋ ਪਤੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਐਵੇਂ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਕਰਦੇ ਉਹ ਨਾ ਕਰਨ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਨਨਾਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਤਸੰਗ 'ਤੇ ਜਾਓ, ਅਗਰ ਮੈਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਚੰਗਿਆ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਵੀ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਵਧੀਆ ਕਰਨਗੇ ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਸੰਡੇ ਉਹ ਸਤਸੰਗ 'ਤੇ ਆਏ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੇ ਬਸ ਚਾਹਤ ਕਰਕੇ ਗਏ ਇੱਥੋਂ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਔਰ ਉਹ ਜਾਂਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮਤਲਬ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਸਿਸਟਰ ਦੇ ਪਤੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆਉਣਾ ਵਾ ਔਰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਨੇ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਜੀ ਨੇ ਸਾਡੀ ਬੇਨਤੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲਿਆ ਵਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਵਾ ਕਿ ਕਾਫ਼ੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਦੀ ਦਰਦ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਸੰਡੇ ਹੀਲਿੰਗਸ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਦਰਦ ਆ ਉਹ ਅੱਜ ਤੋਂ ਰਿਸੀਵ ਕਰਨ ਬਿਲਕੁਲ ਚੰਗੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਔਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮੈਡੀਸਨ ਲੈ ਕੇ ਸੌਂਦੀ ਹਾਂ ਸਵੇਰੇ ਔਰ ਸ਼ਾਮ ਔਰ ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੀ ਗੋਲੀ ਨਹੀਂ ਖਾਧੀ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਵਾਸਤੇ। ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਦਰਦ ਤੋਂ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਂ ਵਿੱਚ। ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ। ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਜਾਣਗੇ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਰੁਕਣਗੇ। ਬੋਲੋ, ਕੀ ਹੋਣਗੇ? ਉਹ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦੇ। ਰੁਕਦਾ ਤੋ ਕੌਣ? ਇਨਸਾਨ ਰੁਕਦਾ, ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦਾ। ਬੋਲੋ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹੇਗਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ, ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਸਾਹ ਆ, ਪ੍ਰਾਣ ਆ, ਉਹ ਵਫ਼ਾਦਾਰ ਆ। ਬੋਲੋ ਕੀ ਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਲਿਖਿਆ, ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਆ ਕਿ ਆਪਣੀ ਇੱਛਾ ਦੇ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰਾ ਨਾ ਕਰੇ ਅਤੇ ਬਦਲ ਜਾਵੇ। ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਟਾਈਮ ਲੱਗਾ, ਟਾਈਮ
लगा तो ठीक है, नहीं तो चलो जी कोई गल नहीं है जी, समझ नहीं ऐसा नहीं लिखिया, ना वो सौंदा ना हंगलौंदा ना वो शर्मित हुंदा, वो 24 घंटे किवें जिवें हॉस्पिटल दे बाहर लिखिया हुंदा ना 24 घंटे सर्विस जदों भी आओ, समझ नहीं है लोकां दे लई, पर परमेश्वर दी फैसिलिटी उहदी सहूलत साडे जीवन दे लई उस तो भी ज्यादा या वध के, वो 24 घंटे की सर्विस भी हो सकता उतों तुहानूं नैगेटिव चीज मिल जाए, हो सकता वह भी तुहानूं ना कर देन, पर वो सर्वशक्तिमान तुहानूं कदी भी ना करदा या करदा ना तुहानूं, वो कैसी भी प्रॉब्लम क्यों नहीं है बोलो करेगा, वो नहीं करता, असी रोक सकते हैं पर परमेश्वर कदी भी रुकते वो नहीं रुकते। थोड़े दिन पहले ही मैनूं किसी ने इस तरह ही कलीसिया चो ही अगे तो अगों किसी ने नंबर दिता, भाई जी बचपन तो मसीह नूं जानदे ने पर प्रॉब्लम आ जीवन च, की आ प्रॉब्लम आ बचन तो प्रॉब्लम आ, और 10-12 दिन तो ठीक नहीं है बंदा, कि दर्द नहीं जा रही और घर विच मैं मैनू प्रभु ने आत्मा च पाया, मैं उन्हें पूछया कि सुनो सारे ध्यान करो, मैंने पूछया भी तुसी चर्च जाते हो, कहिंदे नहीं चर्च टाइम लगे तो कदी कदी चले जाइदा, टाइम लगे तो कदी कदी टाइम लगे तो कदी कदी चले जाइदा, और प्रभु नू बचपन तो जानदा, बचपन तो प्रभु च आ कदे विच आ, कहिंदा टाइम लगे तो कदी कदी चले जाइदा। वो मैनू मेरे नाल उन्होंने गल की कि प्रार्थना कर दो, मेरी आत्मा च नहीं आया, मैं क्या तुसी 3 संडे जाना है, पहले संडे तुहाडी जिन्नी प्रॉब्लम आ, अगर मान लो तुहानूं 3 हिस्से की प्रॉब्लम आ, मान लो 3 हिस्से की आ, 1 हिस्सा पहले संडे ठीक हो जाएगा, दूसरा दूसरे हो जाएगा, और तीसरे विच तुसीं बिल्कुल परफेक्ट हो जाओगे, एकदम वधिया हो जाओगे, कि हो जाओगे एकदम, मैं क्या जाओ जाओ कि जाओ, और तीसरे संडे तो बाद तुसी मेरे नाल गल करियो, मैनू दस्यो, जां फस्ट तो बाद ही मैनू दस्यो जदों अज उन्हें जाना, हुण परमेश्वर जानदा कि उन्हें मेरी गल नूं किदां लिया, तुसी मेरी गल नूं किदां लैंदे हो जदों मैं बोलदा तुहानूं, जिवें परमेश्वर दास पौलुस ने कहा तुसी जदों साथों सुनिया होया वचन, परमेश्वर दा साथों सुनिया होया वचन, मनुख दा समझ के नहीं, किदा समझ के लिया, तो सुनने वालियां दे लई जिन्हां दे अंदर विश्वास नाल बैठा लिखिया प्रभावशील होया, की होया बोलो, समझ नहीं, प्रभु दे कोल 10 घोड़ी आए, किन्ने घोड़ी, और प्रभु ने 10 नूं आख्या जाओ अपने आप नूं जाजकां नूं जाके दिखाओ, पर पता नहीं 10 ने किवें लिया उस गल नूं, पर उन्हां विच्चों 1 घोड़ी वापस आया और प्रणाम किया, की किया उन्हूं प्रणाम किया, आके प्रणाम समझे ना, क्योंकि वह की हो चुका है चंगा, प्रभु ने कहा कि 10 चंगे नहीं होए, हो सकता उन्होंने उस मन नाल नहीं लिया जिन्ना उस एक जाने ने लिया, एक ने, अज भी इदा ही सब हील क्यों नहीं होंगे, सारे चंगे सारे दे सारे होने चाहिए हैं, वो सारे 10 घोड़ी क्यों नहीं चंगे होए जबकि सारियां नूं प्रभु ने बोलिया, तो बोलन वाला कौन है, समझते हो, क्योंकि अगर प्रभु ने 10 नूं बोलिया तो 10 दे 10 चंगे होने चाहिए हैं, क्योंकि आकाश अते पृथ्वी का अधिकारी वो प्रभु जिन्हें उन्होंने आख्या, पर नियम आ बोलो कि एक नियम एक कानून आ, बिना नियम कानून तो बार कुछ भी होना, वो 10 नहीं चंगे हुए, सिर्फ 1 चंगा आया, क्यों आया, पर जदों
तुसी भी उस नियम च उस कानून च आ जाओगे सारे, उस अनुसार विश्वास करोगे, उस अनुसार चाहत करोगे, अपने मन नु तैयार करोगे, तो ये सारे दे सारे हील हो जाओगे। सारे दे सारे आनंद ते ओ खुशियां वाला जीवन किदे नाल जियोगे, क्योंकि हर एक विश्वास करने वाले दे नाल परमेश्वर दा वादा आ। बोलो कि हर एक विश्वास करने वाले दे नाल पहला अपने जीवन चो आलस सुस्ती नु त्यागो। पहला सब तो पहला अपने जीवन चो आलस नु सुस्ती नु त्यागो और किदे विच तैयार हो जाओ, क्योंकि तुहाडी जंग लड़न वाला कौन आ? कौन आ कि तुही आप लड़नी आ? लड़दे रहो फिर सारी उम्र पर, कुछ नहीं होने वाला। जे आप लड़ने आ, आप जंग लड़नी आ, तो लड़दे रहो सारी उम्र, कुछ भी होने वाला। तो जे तुसी अपने जीवन दी सारी चिंता किन्नू सौंप दे हो, किन्नू सौंप दे हो, तो दे नाल अपने मन नू तैयार कर दे हो, वो तुहाडे लई लड़ेगा। इजरायलियां लई लड़िया कि नहीं लड़िया? इजरायलियां लई लड़िया कि नहीं लड़िया? की कुछ किया उन्होंने लिए? जिन्हों नहीं पता वो पूछे आके की किया जी, सानू भी दसो। इजरायली लोगों लिए उस प्रभु ने, उस परमेश्वर ने बहुत कुछ किया। मैं तुहानू दस नहीं सकता कैसे कैसे कारनामे उन्होंने उस गुलामी तो बाहर कढ़न दे लई परमेश्वर ने अपनी सामर्थ नू प्रकट किया, और ताडे भी जीवन चो करन दे लई की आ तैयार है। पर तुसी की हो जाओ? तैयार हो जाओ। उन्हां दे एक दिन सामने सागर आ गया, समुंदर आ गया, उन्हूं भी परमेश्वर ने दो भाग करता। बोलो की करता? उन्हूं भी दो भाग। हुण तुसी अपनी मुश्किल सोचो किन्नी कु वड्डी आ, वड्डी आ कोई? पर सानू अपने मन नू उसे अनुसार तैयार करना पड़ेगा। की करना पड़ेगा? सानू अपने मन नू उसे अनुसार तैयार करना पड़ेगा। अच संदीप कौन है? संदीप ताड़े चो संदीप कौन है? किसी दा नाम संदीप है कोई? संदीप की दा नाम है? संदीप कोई नहीं है? नहीं है कोई? नहीं तो सुनो, समझ रहे हो? क्योंकि हर एक दे मन दे अंदर की आ, किन्नू बताया? बोलो किन्नू बताया? जानदा कि नहीं तुहाडे मन च की आ और की चल रहा उन्नू ए भी पता, किस मन नाल आए जे, किस चाहत नाल आए जे, कौन जानता? सब कुछ जानता। की करदा आ? और अज जानन वाले दिल लई अज फ्री होणगे। जो जो ये विश्वास ईमान लेके आए ने, मैं कहूं वह फ्री होके जाणगे। इसलिए आओ असी बीन नूं बोंदे होए, तैनू पता असं बीस क्यों बोने? सब नू पता कि नहीं पता? सारे नू पता ना अस क्यों बोने? क्योंकि वो साड़ी की आ आशीष। बोलो की आ साड़ी? वो आशीष। इसलिए बोन वाला लिखिया मन की तैयारी नाल बोए। कादे नाल बोए? क्योंकि उन्होंने लिए प्रभु ने कहा स्वर्ग खुला आया, आशीष दे लिए स्वर्ग खुला आया। समझते हो? सो अपनिया अपने बीस नू अपने हत्थां च लै लो और अपनी अखां नू बंद करो। मैं ब्लैस कर दया। मैं आत्मा च तुहानू कह रहा अज कुछ लोग मन की तैयारी नाल अपने बीन नू बोन दे लई आए ने। इस संडे वो अपनी आशीष नू अपनी बरकत दे लई गवाही उन्हां दी बन ली जा रही है। बीस तो उन्हां दी जो बीस बोंदे आ प्रभु दे लई, उन्हां दी गवाही मैं कह रहा आशीष दी गवाही बन जा रही है। आप अपनी अखां बंद करो। हे सामर्थी सर्वशक्तिमान परमेश्वर, मैं तेरा दास होने के नाते इन्हां दे जीवनां नूं ब्लैस करदा, इन्हां दे कारोबारां नूं मैं ब्लैस करदा मेरे परमेश्वर।
ਜੋ ਜੋ ਵੀ ਇਹ ਕੰਮ ਕਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਇਹਨਾਂ ਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਕਾਰੋਬਾਰਾਂ 'ਚ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆਪ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਯਹੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਰ ਕਟੀ ਨੂੰ ਆਪ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਮਹਿਮਾ ਸਹਿਤ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਔਰ ਨਿੱਚੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਅਤੇ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਖੋਲ੍ਹ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੋ ਹਰ ਇੱਕ ਦਾਨ ਮੇਰੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੇਰੀ ਵੱਲੋਂ ਆ ਔਰ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਨਹੀਂ ਆ ਸਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸਵਰਗ ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਤੇਰਾ ਦਿੱਤਾ ਆ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿ ਜੋ ਇਨਸਾਨ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬੀਜੇਗਾ ਮੇਰੇ ਰਾਸ ਦੇ ਭਲੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਲਈ ਮੇਰੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਆਪਣੇ ਬੀਜ ਨੂੰ ਬੋਏਗਾ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਦੁੱਗਣਾ ਚੌਗਣਾ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰਿਪੂਰਨ ਕਰਾਂਗਾ ਇਹ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਆ ਹਰ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਮੈਂ ਮੰਗਦਾ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਇਸ ਸਪੀਚ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਅੱਜ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਆਮੀਨ ਆਓ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸੌਂਗ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਹਲੇਲੂਯਾ ਹਲੇਲੂਯਾ ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਬੋਲਾਂਗੇ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਹਲੇਲੂਯਾ ਹਲੇਲੂਯਾ ਤੋ ਪ੍ਰੇਰ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਦਲਬੀਰ ਹੈ ਵੱਲੇ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰ ਵਿੱਚ ਸੱਟ ਲੱਗਣ ਕਾਰਨ ਔਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਰਦ ਨਿਕਲ ਰਹੀ ਸੀ ਕਾਫੀ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੋਡੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਰਦ ਨਿਕਲਦੀ ਪਈ ਸੀ ਔਰ ਪ੍ਰੇਰ ਜੀ ਜਦੋਂ ਸਵੇਰੇ ਆਏ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਦਰਦ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਵਰਸ਼ਿਪ ਚਾਲੂ ਹੋਈ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਪੂਰੇ ਮਨ ਤੋਂ ਵਰਸ਼ਿਪ ਕੀਤੀ ਔਰ ਵਰਸ਼ਿਪ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਦਰਦ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਮ ਚਲੀ ਗਈ ਕਿਹੜੇ ਪੈਰ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦਰਦ ਸੀ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਰੋ ਦਰਦ ਵਾਲਾ ਪੈਰ ਵੱਜਦਾ ਥੱਲੇ ਜਿਸ ਪੈਰ 'ਚ ਦਰਦ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੌਜੂਦ ਆ ਬੋਲੋ ਕੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਪਰ ਉਹ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਮਨ ਨੂੰ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਮੇਰੇ ਲਈ ਆਪਣੇ ਮਨ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਯੋਰ ਸੇਸ ਕਿਵੇਂ ਤੋ ਠੀਕ ਹੈ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਜੀ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਗੁਰੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਜੀ ਨੇ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਤਾਰੀ ਜਾਵੇ
जरूर से दिल से तारीफ करेंगे, मन से परमेश्वर की वर्षिप करो। मंगो मंगो मंगो
इस वफादारी नु मंगो कि परमेश्वर मेरी जिंदगी दा खास हिस्सा बन जाए। अज मंगो लोहे सर्वशक्तिमान परमेश्वर आप महान हो, आप मेनू हमेशा उस जित दे मैदान च, उस फतेह दे मैदान च लेके चल दे हो, क्योंकि तू मेरा यहोवा है, तू मेरा परमेश्वर है, तू सदा मेनू फतेह देना है। और अज वो जित मेरे परमेश्वर तुसी फिर तो अपने वचन दे द्वारा मैनू देन वाले हो। मैं अपने मन नू तैयार कर दी हाँ, मैं अपने मन नू तैयार कर दा कि यहोवा मेरे परमेश्वर अज तेरे स्वर्ग दा मसा दा वचन मेरे जीवन च 100 गुना फल लैके आवे। मेरे अज दे हर विचारां नू ते मेरी बीमारियां नू तेरा वचन जीवत आ, ते दो तारी तलवार नालों तिखा आ, प्राण काट गुद्दे ते मन दे विचारां नू विन्नदा आ, खत्म करदा आ, क्योंकि तू जीवत आ, तेरा वचन भी जीवत आ। अज मेरे जीवन च परमेश्वर तेरा वचन 100 गुना फल लैके आए, यीशु दे नाम च आमेन। बैठ जाओ बच्चों, परमेश्वर का धन्यवाद आ, क्योंकि हर एक व्यक्ति जिन्हों परमेश्वर ने अपने राज अपनी सच्चाई च बुलाया वो
किहो जा होना चाहिए है? बोलो इंसान हर एक व्यक्ति जो परमेश्वर ने जिन्हों अपने राज्य विच बुलाया वो व्यक्ति कैसा होना चाहिए, उन्हें खुद समझना पड़ेगा। की करना पड़ेगा? उन्हें यह सब गल्लां खुद समझनिया पैणगियां, उन्हें जाननिया पैणगियां। समझते हैं जिवें लिखिया हे थियोफिलस, रसूलां दे करतब कारियों दी प्रेरितों के काम उदी इक ती इक च लिखिया हे थियोफिलस। थियोफिलस जानदे हो, थियोफिलस किसे दा नाम नहीं है, थियोफिलस किसे दा नाम नहीं है, थियोफिलस परमेश्वर दे हो प्यारे हो। असी सारे किदे प्यारे हैं? क्योंकि तुहानू बहुत प्रेम करता है। बोलो की करता परमेश्वर? तो लिखिया हे थियोफिलस, मैंने वो पहली पुस्तक उन बातों के विषय विचरी, मतलब लिखी जो यीशु आरंभ से की करता सी यीशु आरंभ विच, शुरू विच यीशु ने की किता लिखिया सिखन अते सिखाउन लगा। यीशु सिखन अते सिखाउन लगे। यीशु मसीह भी किदे कोलो सिखते सी, वो पहाड़ ते जाके किदे कोलो मांगते सी, किदे अगे प्रार्थना करते सी, किदे अगे प्रार्थना करते सी, क्योंकि मांगते सी। लिखिया सिखन अते सिखाउन लगा। समझते हैं? और की कुछ सिखिया प्रभु ने अपने पिता दे कोलो, सिखिया कि नहीं सिखिया? तुसी अपने पिता दे कोलो कुछ नहीं सीखना चाहते? समझते हो? आओगे नहीं? बोलो आओगे नहीं, बनोगे नहीं प्रभु दे विच? समझते हो? जिस गल दी तनु समझ नहीं आंदी, कि नहीं आंदी? समझ नहीं आंदी। अगर तुसी उन्हों नहीं सीखोगे, नहीं समझोगे, तो किवें? क्योंकि परमेश्वर ने तो उस गुलामी चो की किया, तुहानू बाहर किया, की किया है? बाहर कढ़िया है। पर अगर तुहानू इस गल की समझ नहीं आ, मैनू कढ़िया जा नहीं कढ़िया, मैनू यीशु दे लहू च छुटकारा मिलिया जा नहीं मिलिया, जा इस पाप की अंधकार की शक्ति का मेरे जीवन च कोई अधिकार है जा नहीं है? समझ दिया? अगर अगर तुहानू समझ नहीं आ तो तुसी लड़ नहीं सकते हालात नाल, समस्या दे नाल लड़े। अगर तुहानू समझ आ, तुसी सिखिया आ, जिवें पहलवान सब तो पहला की करदा, वह दाओ पेच सिखदा आ। की करदा? वह सारे अगर उन्हें दाओ पेच नहीं आंदे सारे, तो पहलवान हारेगा, पक्का हारेगा। की करेगा वह? अगर उन्हें आंदे आ तो वह पूरी ताकत लगांदा अपनी, समझे ना? क्योंकि उन्हें अगर उन्हें वह दाओ पेच नहीं सीखे तो वह पहलवान हार जाएगा। पर है ना, परमेश्वर दास पौलुस जी ने कहा तुसी इस तरह दौड़ो इस जीवन च, तुसी इस तरह इस जीवन च दौड़ो। दौड़ विच तो सब दौड़ते ने, दौड़ विच तो सब दौड़ते ने, पर तुसी इस लक्ष्य नाल दौड़ो। लक्ष्य लक्षण दे लक्ष्य, अगर तुहाडे जीवन च कोई लक्ष्य नहीं है, तुहाडा कोई लक्ष्य नहीं है, जिवें अब्राहम दे जीवन च एक लक्ष्य सी, तुहानू पता एक लक्ष्य सी, उन्हें पता सी कि मैनू परमेश्वर ने कहा तू बहुत सारिया जातियां दा की होवेगा पिता होवेगा। उहदे सामने एक लक्ष्य सी और उस लक्ष्य नू पूरा करदा आ, वह जो जो परमेश्वर नू कहिंदे रहे वह करदा रहा। की करदा रहा? की कहिंदे रहा? अगर उत्पत्ति दी किताब, उत्पत्ति दी किताब उदी 12 दी एक पढ़ो, तो उत्थे लिखिया की लिखिया उत्थे कि हे अब्राहम, पढ़ो वचन पढ़ना किदा है, जल्दी पढ़ो। तद यहोवा ने अब्राहम नू आख्या तू अपने देश तो और अपने साकां तो और अपने पिता दे घर तो उस देश नू जो मैं तेनू विखावांगा निकल तुर। हाँ, ये बड़ा पॉइंट है आपके जीवन के सीखने के लिए, बढ़ने के लिए, आशीष के लिए। समझते हो?
तो किवें लिखिया हे अब्राहम, परमेश्वर ने कहा उन्हें कि तू अपने देश ते अपने कुटुंब, कुटुंब मतलब उनके रिश्तेदार, उन्होंने छड्ड ते जिस जेड़ा देश मैं तेनू कहना उत्थे निकल जा। हुण सोचो तुसी, अब्राहम लिखिया बड़ा धनी मनुख सी, उहदे कोल बहुत पेट बकरियां, बहुत गायें बैल सी, क्योंकि उस समय की संपत्ति, उस समय की संपत्ति यही सी, पुराने समय की संपत्ति यही सी, गायें बैल ऊट भेड़ां सब यही धन संपत्ति गिनी जाती सी। और जिस इंसान के कोल जिन्निया ये ज़्यादा होंदिया सी, उस समय जो जो अब्राहम का समा उस उतनी इंसान गिनिया जाता सी। अजकल तो अजकल तो वह तो नहीं है जिदे को सोना चांदी, जिदे को 2000 वाले नोट ज्यादा ने, वह तो नहीं है, पर उस समय तो नहीं, जिदे को जिन्निया समझते हैं पेड़ गां समझते हैं सारा कुछ सी, ऊट भेडा सब कुछ गां बैल उहदे कोल बहुत सी। बोलो किसी उहदे कोल, हाँ सोना चांदी भी सी, सोना चांदी भी सी, पर परमेश्वर ने उन्हें कहा सब कुछ छड ते निकल जा। अब्राहम ने एक मिनट भी संकोच नहीं किया अपने जीवन च कि मैं इन्ना को छड के, मैं इन्ना को छड के, मैं कितना अपने रिश्तेदार नू, अपने देश नू छड के उत्थे चले जावां। समझ रहे हो, क्योंकि उहदे सामने एक लक्ष्य सी, क्योंकि उन्हें परमेश्वर ने कहा सी, कि कहा सी उन्हें परमेश्वर ने कहा सी, अगर तुहाडे जीवन च कोई लक्ष्य नहीं आ, तुसी ओही आना जाना लगा आ, अगर तुहाडे सामने एक लक्ष्य हुंदा, तुहानूं पता अपने जीवन दे लक्ष्य बारे कि मैं कमेटी पावांगा, मैं आ करांगा, मैं कदी आ काम करांगा, क्योंकि वह लक्ष्य आ तुहाडे जीवन। अगर प्रभु दे विच लक्ष्य नहीं आ, एक पहलवान जिहड़ा पहलवानी करदा समझदे, उहदे सामने भी एक लक्ष्य हुंदा, वह क्यों इन्नी ताकत नाल इन्ना रोज रोज वर्जिश करदा, इन्नी मेहनत तो क्यों करदा आ, क्योंकि उहदे अंदर एक लक्ष्य आ कि मैं किसी मुकाम ते जाना है, मैं कुछ बनना आ। समझदे आ, एक बच्चा अगर पढ़ाई करदा आ, की करदा बच्चा, एक अगर पढ़ाई करदा आ तो उहदे जीवन च अगर कोई लक्ष्य नहीं आ, उहदे अंदर कोई ख्वाब नहीं आ कि मैं बनना आ, समझदे आ, तो कदी भी बन नहीं पाता, क्योंकि साढ़े जीवन च हर एक चीज़ के लिए समझते हैं, जिमें कई ने इस बच्ची ने बोलिया कि ये अंदर लक्ष्य है कि साढ़ा सारा पिंड बचाया जाए, और प्रभु के अगे उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर के अगे प्रार्थना कर दे, क्योंकि साड़ी कोई भी ऐसी प्रार्थना नहीं है, पता नहीं बच्ची का प्रेम है परमेश्वर नाल, क्यों प्रेम है, क्योंकि उन्हें जीवन की अहमियत के बारे पता लगा कि जीवन ये सच की है, तो वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर के अगे प्रार्थना करती है, कि करती है प्रार्थना करती है। अगर लक्ष्य नहीं है साढ़े जीवन च कोई भी कि साढ़े लिए ये करे, समझते हैं, जिदे जीवन च लक्ष्य नहीं है वो कदी जीवन की आशीष नू पा। इसलिए परमेश्वर दास पौलुस ने कहा दौड़ विच तो सब दौड़ते ने पर नाम इको ही लै जाता, पर तुसी इस अनुसार दौड़ो, तुसी इस अनुसार दौड़ो, इस जीवन च मैं दौड़न दे लिए कह रहा, चलन दे लिए नहीं, परमेश्वर का वचन सानू की कह रहा, दौड़न दे लिए, चल चल चलन एदां नहीं, समझदे आ, दौड़न दे लिए कह रहा, दौड़न का मतलब समझदे, इस जीवन नू, इस जीवन पॉइंट की आ, स्पीड पढ़ो, इस जीवन च की पढ़ो स्पीड, स्पीड समझदे आ, सुस्त ना होवो, कि ना होवो सुस्त ना होवो, इस जीवन च स्पीड पढ़ो, स्पीड अगर स्पीड नहीं फड़ोगे, सीखोगे नहीं, अगर तुहानू समझ नहीं आ इस जीवन के महत्व के बारे, किस जीवन ये सच किन्ना वड्डा आ, और इस जीवन च किन्नी सामर्थ भरिया जीवन आ, और इस जीवन च की कुछ आ परमेश्वर ने मैनू दिता, अगर तुसी मालूम नहीं, पता नहीं लगाओगे, कि नहीं लगाओगे, जिवें पत्रस ने कहा जो जीवन अते भक्ति नाल की रखदा संबंध, की रखदा, वह भी एक लक्ष्य है। अगर तुम वास्ता नहीं है तुहाडे जीवन च कोई, जीवन अते भक्ति नाल वास्ता रखदा आ, जे उन्हूं कोई वास्ता नहीं है, उन्हूं अपने नाल ही वास्ता आ,
परमेश्वर नाल उन्हें कोई वास्ता, उन्हें अपने नाल वास्ता, मेरा आ हो जावे, मेरा हो जावे, मेरा हो गया तो बस जी। आ थोड़े दिन आ बच्चा इत्थे बैठा आ, काफी टाइम बाद आया, एक दिन मैनू कॉल आया अपने कारोबार दे लई करके, बच्चा कहिंदा कि मैं बहुत तंग आ, मेरा कारोबार नहीं चलता, मेरे कोल पैसा नहीं है, मेरे नूं घर दे कुछ कहिंदे नहीं, ते मैं अपनी अज मैं थोड़े नाल गल कीती, मैं खुदकुशी कर लै लगा सी। की कर लै लगा सी मैं, क्योंकि इहनूं पता नहीं है जीवन दे लक्ष्य बारे, इह विचारा कहिंदा मैं इहनूं पता नहीं है, तो कहिंदा मैं खुदकुशी कर लैण लगा सी। की कर लैण लगा सी? खुदकुशी। मन लो अगर शैतान इस अनुसार वो इस्तेमाल करता है, हुंदा है संसार च, हुंदा नहीं है दुनिया च, हुंदा है, हुंदा कि नहीं हुंदा, समझ दियो। इस करके अगर सानू समझ नहीं है, थोड़े दिन पहला एक भाई मैनू मिलिया कहिंदा अगर प्रभु मैनू दर्शन दे दे, की देवे प्रभु मैनू दर्शन दवे, ते मैं मैनू जो कहेगा मैं करन दे लई तैयार हाँ, भावे मैनू कोड़ी बना दे ते मैं तां वी सहन लई तैयार हाँ, मैं कोड़ी भी मैनू पर एक वारी प्रभु दर्शन दे दे, वो जो कहूगा मैं तैयार हाँ। मैं क्या इदां दा तां नियम कुछ भी नहीं है, बोलो इदां दा नियम तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि सब तो पहला जो नियम ने, जो आज्ञावां ने, उन्हूं पूरा करो, उन्हूं फॉलो करो, उन्हूं समझो, क्योंकि मैं क्या जिस सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने अपना वचन दिता, कि दिता उन्हें, उन्हें क्या मसीह तुम में है, मसीह तुम में है, तुहाडे विच है, जय मसीह असीं क्यों बोलते हैं, समझते हो, क्योंकि मसीह तुहाडे विच है। अगर पता नहीं है तो जित फतेह किवें मिलेगी, समझते हो, जित फतेह किवें मिलेगी तुहानू, पर मंग रहा अगर मैं कोड़ी भी हो जावां, मैं क्या तू कुछ नहीं करन दी लोड़, सब तो पहला तू संगति च बन, किथे बन, परमेश्वर दे पवित्र सत्संग विच बन, क्योंकि वचन च परमेश्वर ने कहा मेरी लंबाई चौड़ाई गहराई, किसे नूं पता है, बनाई हुई चीज का नहीं पता, आकाश किन्ना उच्चा आ, किन्ना लंबा चौड़ा आ, इहदी मोटाई किन्नी कोई जानदा, ये धरती किन्नी लंबी चौड़ी किसी नूं पता है, तो जिहड़ा बनाउण वाला तुसीं वो सोचो वो कैसा आ, पर उन्हें कहा पवित्र लोगों नाल मिल के समझण दी शक्ति पा, मैं क्या वो तुहानूं आना पएगा, जुड़ना पएगा, क्योंकि प्रभु ने की कहा सी, मैं सच्ची अंगूर दी बेल आ, जिहड़ी टाहणी मेरे विच की रहिंदी आ, बनी रहिंदी है, जुड़ी रहिंदी है, उन्हें मैं छांगदा ताकि होर फले, उच होर फल आवे, क्योंकि असीं इसे लिए चुने गए। बच्चे वाले अपने पिछले बैठ जा करो, असीं इसे लिए चुने गए हाँ कि बहुत सारा फल लैके आईए, बहुत सारा फल लैके आईए, पर साडे जीवन च अगर कोई लक्ष्य नहीं है, अगर कोई बंदा मान लो किसी बंदे दे उपर करजा, उहदे घर विच कोई प्रॉब्लम आ, कोई भी समस्या आ, मान लो कोई कई गल्लां तुहाडे मन नूं दोष लाउंदियां ने, तुहाडे कोल इह नहीं हैगा, तुहाडे कोल कारोबार नहीं आ, तुहाडे कोल बच्चा नहीं आ, कुछ नहीं आ, पर तुहाडे जीवन का लक्ष्य नहीं हैगा तुहाडे अंदर, ते तुसीं उहनूं पा कदी नहीं सकते, पा लोगे इस तरह, अगर तुहाडे अंदर लक्ष्य आ, बोलो की आ, एक दिन ऐ सिस्टर इहदे अंदर चाहत सी, इहदे अंदर प्रेम सी, मैनूं नहीं पता, परमेश्वर जाणदा हर एक दे मन नूं, ये हर संडे, हर बुधवार, हर संडे, हर बुधवार इतों इहदा घट्टो घट इहदा इतों इहदा पिंड किन्ने किलोमीटर आ, 8-10 किलोमीटर होना, 10 किलोमीटर लैके चलो तुसीं, 8 किलोमीटर उतों अगर नहीं कोई चीज़ मिली, पैदल चल के भी आउंदी सी, क्योंकि एक दिन इहदे जीवन च लक्ष्य सी, मैनू नहीं सी पता ये की चाहती है, और यदि चाह सी कि मैं भी वह होली स्पिरिट पवित्र आत्मा का दान पाव, मैं भी उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर बहुत सारिया गल् करा, की करा, मैं भी इन चाहत सी, और एक दिन बुधवार आई, और इन्हें बोलिया, क्योंकि लगातार आ रही है हर संडे हर बुधवार,
और इन्हें कहा कि मैनू, क्योंकि उस दिन मैं ऑलरेडी मैं पूछ रहा सी कि जिन्हां दे कोल होली स्पिरिट पवित्र आत्मा का दान नहीं है वह कौन कौन ने और कौन कौन लैना चाहते ने। उन्होंने का कुछ लोग खड़े हुए जिन्हों विचों ये भी सी एक भैन नू तो एक दो थोड़े थोड़े जन तो उस वेले प्रगट हो गई पर इन्हों प्रगट पर यह सोच रहे सी, चाहत कर रहे सी कि मैनू क्यों नहीं मिलिया उदान क्यों नहीं मिलिया। तो तुरंत ये मन च चाह सी और मैं बच्चे अमृत नू बोलिया कि तुम थोड़ा उत्साहित करो इन्हों पवित्र आत्मा के बारे सिखाओ क्योंकि सिख्या नहीं है कि है बोलो सिख्या नहीं है। जो सिखाया उस वेले सिखाया पवित्र आत्मा के बारे इन्हों नॉलेज दिती जानकारी दिती कहदे बारे पवित्र आत्मा के बारे नॉलेज जानकारी दिती और बोलिया बस थोड़े अंदर है तुहाडे अंदर है तुहाडे सारिआं दे अंदर पवित्र आत्मा की सामर्थ आ पर प्रगट नहीं कर पा रहे कि नहीं पा रहे उन्हूं पर इन्हूं सिखाया और तुरंत दोसिया और तुरंत ये उस आत्मा दे नाल भर गए और किदे नाल अन्य भाषा विच गल्लां और बहुत बहुत सामर्थ नाल पवित्र आत्मा इन दे जीवन च उतरे क्योंकि एक लक्ष्य उन्हूं पाउण दा किसी इन्हां दे अंदर एक लक्ष्य समझ अगर तुहाडे जीवन च कोई लक्ष्य नहीं है तुसीं नहीं चाहते अगर एक इंसान दे अंदर चाहत आ कि मैं बाहर जावांगा समझते हैं पैसा कमाना बिजनेस करांगा समझते हैं तो उहदे अंदर भी एक लक्ष्य आ समझते हो। लक्ष्य मतलब हुंदा निशाना की आ बोलो निशाना अगर तुहाडे जीवन च ये कोई निशाना नहीं है कि मैं क्यों प्रभु की इच्छा नूं पूरा कर रही हाँ मैनू क्यों उन्हें बुलाया परमेश्वर मेरे जीवन तो की चाहुंदा आ उहदी की मर्जी उहदी इच्छा की है तो अगर तुहानूं इस जीवन के बारे तुहानूं समझ नहीं आई कि नहीं आई समझ नहीं आई तो तुसीं लंबा समय तक भी अपने जीवन च रूह दे आत्मा दे फलां नू प्रगट नहीं कर पाओगे रूह दे आत्मा दे फलां नू प्रगट नहीं कर पाओगे। क्यों नहीं पाओगे क्योंकि तुसी अपने जीवन दे लिए सोचते हो कि की होएगा पर प्रभु ने कहा तुहाडा स्वर्गीय पिता जानता है तुसी मत सोचो की करो। अब्राहम ने कुछ सोचा अब्राहम ने सोचा कुछ उन्हें कहा अपना देश ते अपने कुटुंब रिश्तेदार छड ते सब कुछ छड के ते जा चला जा जिहड़ा देश मैं तेनू कहना अगर सानू इस तरह परमेश्वर बोले तो अहीं अपना कार बार छड दांगे लोग तो अपने कारोबार नहीं छड के आंदे ने लोग वह नहीं आंदे तो देश नू कित्थों छड देणगे छड सकदे ने। पतरस ने कहा प्रभु मैं अपने माता पिता अपने भैन भाई अपनी पत्नी अपने बच्चों नू छड के आया दस मैनू की मिलेगा मैं तेरे पिछे आया दस मैनू की मिलेगा। उन्हें कहा मैं किसी नू नहीं कहता कि मेरी खातर कोई अपना माता पिता अपना भैन भाई पत्नी बच्चे छड़े पर मैं इन्ना आखदा जो मेरे लिए इस तरह करेगा वो सौ गुना तो भी अधिक फल पाएगा सौ गुना तो भी अधिक फल पाएगा ज्यादा पाएगा जो मेरे लिए करेगा। एक जगत ने कहा ना जो मेरे लिए प्राण जो अपना प्राण बचाएगा वो खोएगा जेड़ा अपना प्राण गवाएगा वो बचाएगा जो अपने जीवन नू समझना जो मेरे लिए गवाएगा वह अपने प्राण नू बचाएगा जो प्राण नू बचाना चाहता वह गवाएगा तो जो गवाएगा वह बचाएगा समझ रहे हो। इस करके अगर सानू समझ नहीं आई इस जीवन की तो असी परमेश्वर ने स्पीड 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 लिखा दौड़न दौड़न दौड़ो किवें दौड़ विच तो सब दौड़ते ने पर अनाम इको ही पर तुसी इस अनुसार दौड़ो कि सारे अनाम क्योंकि संसार की दौड़ विच
फर्स्ट सैकंड ते थर्ड आउंदे ने पर परमेश्वर की इस आत्मिक दौड़ दे विच सारे दे सारे इनाम पाउंदे ने सारे दे सारे आशीषा पाउंदे ने सारे दे सारे चंगियाईयां पाउंदे ने एक भी बंदा खाली नहीं रहिंदा ये ऐसा सच है पर हर एक बंदा हर एक इंसान नूं उस गल नूं समझना पएगा की करना पएगा इन्हां गल्लां नूं समझना चलना पएगा है ना अगर वह दौड़ दौड़ो धीरज से दौड़ो समझ नहीं आ क्योंकि तीरस धरना भी की आ जरूरी है अगर तुहाडे अंदर तीरस नहीं आ की नहीं बोलो अगर तुहाडे अंदर तीरस नहीं आ क्योंकि परमेश्वर सब नूं इनाम देवेगा क्या अगर तुहाडे जीवन च तीरस नहीं आ क्योंकि तीरस करन वाला ही मेहनत करता है ते वफादारी करता है की करता है तीरस वाला ही इंसान वफादारी ते मेहनत अगर तुहाडे अंदर तीरस है कि प्रभु मेरे लिए एक दिन करेगा और निश्चय करेगा की करेगा और वो करेगा बोलो की करेगा वो करेगा और हर एक दिल ही करेगा बोलो की करेगा वो मैं ऐसे ऐसे व्यक्ति प्रभु च वेखे इस बाइबल बाइबल जो परमेश्वर का वचन है ना इस भी रिकॉर्ड आ बहुत सारे लोगों का रिकॉर्ड आ जिन्होंने कि इच्छा पूरा किया समझने हैं तो कि प्रभु ने उन्होंने की रखिया लचार रखिया कि बहुत उच्चा किया बहुत उच्चा किया अज परमेश्वर भी तुम उच्चा करना चाहता सब नु उच्चा करना चाहता बोलो की करना चाहता हो सारे उच्चा करना चाहता परमेश्वर जी हुंदा कोई भी दरिद्र रहे गरीब रहे परेशान रहे सोचा विच रहे बीमारी विच रहे समझदे हो अगर तुसी अपनी एक खुशी दे लई परमेश्वर दी एक आज्ञा नूं पूरा नहीं कर रहे अगर अपनी एक खुशी लई सिर्फ एक खुशी दे लई अगर तुसी परमेश्वर दी एक आज्ञा नूं नहीं पूरी कर रहे तो खुशी पालोगे लै लोगे अपने जीवन च क्योंकि परमेश्वर अपने नियम का पक्का है वो अपने कानून तो बाद कभी भी काम नहीं करते कि नहीं करते अपने कानून तो बाहर कभी भी काम नहीं करते समझते हैं जिमें सामरी टीवी कदे बारे सामरी टीवी नहीं सी पता प्रभु दे बारे ये कौन है उन्हें क्या मैनू पानी पिला की कर मैनू पानी पिला तो वो कहना प्रभु ने कहा मैं तेन वो जल देवगा जिदे तू कदी भी त्याई मतलब वो जल वो जीवन मिलेगा जिदे कदी भी कोई कटी कोई परेशानी नहीं मैं वो जल देवगा पर पहला उन्हें सोचा कि ये कोल तो खूह बड़ा गहरा आ ये कोल कोई भांडा बर्तन नहीं आ ये कोल जल कितों आया पर स्पिरिचुअल एक आत्मिक गल बोली शरीरक नहीं फिजिकल गल नहीं बोली आत्मिक गल प्रभु ने बोलिया मैं तेन वो जल देवगा जिदे तू कभी भी प्यासी ते त्याई जिमें असं की हो जाने हुंदा कि नहीं हुंदा साढ़े जीवन च घटी आती है पर ओ जल देवगा फिर उन्हों प्रभु ने समझाया फिर उन्हें अगों कहा कि साढ़े पिता तू इस पहाड़ के उत्ते किदी आराधना करते तो उन्हें कहा वो तो सब मर गए की हो गए वो तो की हो गए ने सब की हो गए ने मर गए फिर उन्हें उन्हें सिखाया तू जिदी भक्ति कर दी है तू उन्हें जान दी नहीं है मैं जिदी भक्ति करदा मैं उन्हें जानदा अगर तुसी जानदे हो अगर उस प्रभु नूं पहचानदे हो तो फिर तुसी कैसे व्यक्ति होने चाहिए जे थोड़े जीवन च उहदा कैसा प्रेम होना चाहिए कैसिया गवाइया कैसे काम होने चाहिए ने समझदे हां तो ऐसा बोलिया फिर उसने कि तू जान दी हुंदी अगर समझने तो ने मैं जिदी भक्ति करना मैं उन्हें जानदा हाँ अवश्य जरूरी है कि जिन्हें उदी भक्ति करना चाहते ने वो आत्मा ते सच्चाई नाल करन आत्मा ते सच्चाई नाल की करन उदी भक्ति मतलब आराधना करन क्योंकि परमेश्वर ऐसे ही भक्तों चाहता है ऐसे लोगों
चाहता है। हुण अगर तुहाडे जीवन च कोई लक्ष्य नहीं है कि मैं किस जीवन च बुलाई गई और प्रभु मेरे जीवन तो की चाहता, उहदी की मर्जी है, उहदी की इच्छा है, तो कुछ भी तुसी उहनूं फलां नूं प्रगट नहीं कर पाओगे अपने जीवन तो, किन्नूं फलां नूं प्रगट नहीं कर पाओगे। तुसी कदी चंगे होगे, कदी फिर बीमार होगे। अगर तुहानूं पता है, अगर तुहानूं समझ आ गई, क्योंकि सीखोगे समझोगे तो किहदे नाल लड़ पाओगे। अगर तुहानूं समझ नहीं आई, कि नहीं आई, इस जीवन की समझ नहीं आई, तो तुसी कदी भी लड़ नहीं पाओगे उन्हां चीज़ां नाल, कि नहीं पाओगे समस्यावां नाल, अपनियां प्रॉब्लमां नाल लड़। अगर तुहानूं समझ आ गई कि परमेश्वर ने मैनूं किहड़ा जीवन दिता और उन्हें मेरे लिए की किया है और मैं क्यों बुलाया गया परमेश्वर के राज, परमेश्वर मेरे जीवन तो की चाहते ने, तो निश्चय तुसी 100% 1000% फल लैके आओगे। आमीन। ओदली फल लैके आओगे और ये पक्का है। बोलो की आए, पक्का है। अगर तुहाडे जीवन च ये लक्ष्य है कि मैं इनू पूरा करना है, मैं इस चीज़ नू पूरा करना है, जो मैं उस बंदे नू कहा कि 3 संडे तुसी लगातार जाओ, पहले संडे तुसी इन्ने हील हो जाओगे, दूजे इन्ने हो जाओगे, तीजे पूरी तरह हो जाओगे, पर जे उन्हें उस मल नाल नहीं लिया, क्योंकि लोगों के जीवन च कोई लक्ष्य नहीं है। क्या बोलो, अगर तुहाडे जीवन च ये लक्ष्य नहीं है कि मैनू केड़ा जीवन मिलने वाला, मैनू केड़ा जीवन मिलने वाला, मैनू परमेश्वर केड़ा जीवन देने वाले है, अगर तुसी अज उस लक्ष्य नू उस जीवन दे पाउण दे लई अज तुहाडी कोई मेहनत नहीं है, तुहानू नहीं पता कि मैनू समझदे आ, क्योंकि इस दुनिया च कौन आने वाला है। बोलो कौन आने वाला, आने वाला कि नहीं आने वाला। अगर तुहाडा लक्ष्य नहीं हैगा, कि नहीं हैगा, तुहानू नहीं पता कि आने वाला जा नहीं आने वाला, मैनू जीवन मिलने वाला जा नहीं मिलने वाला, तो तुसी इस जीवन की चाल विच चाहत विच नहीं वध पाओगे, कि नहीं पाओगे, फिर वध नहीं पाओगे, उहदी इच्छा नूं पूरा नहीं कर पाओगे, कर पाओगे नहीं पाओगे। बोलो कर पाओगे कदी, क्योंकि तुहानू पता नहीं है मैनू प्रभु केड़ा जीवन देन वाले आ। अगर तुहानू पता कि मैनू केड़ा जीवन मिलने वाला, तो तुसी खूब मेहनत करोगे, क्योंकि एक लक्ष्य है। बोलो की है, एक ये भी एक लक्ष्य है उस जीवन नू पाउण दे लई भी, जिवें इस फिजिकल जीवन विच साडे जीवन च बहुत सारिया चीज़ां सानू चाहीदियां ने, साडी जरूरत लई लोड़न दी चाहीदियां कि नहीं चाहीदियां, पर जे तुहाडा लक्ष्य नहीं है तो तुसी प्राप्त नहीं कर पाओगे, कि नहीं पाओगे मैनू प्राप्त। पर जे तुहाडा लक्ष्य है कि हाँ मैनू मिलूँ प्रभु ये जीवन, मेरे नाल ये चीज़ करेगा और पक्का करेगा, हाँ ठीक है टाइम तो कभी कभी टाइम भी लगता है, कि लगता कई चीज़ों टाइम भी, मैं नहीं कहता टाइम नहीं लगता, टाइम लगता है। बोलो कि लगता टाइम, टाइम लगता है, टाइम लगता है, पर हर एक दे लिए आशीष। बोलो कि आशीष हर एक दे लिए, जो हर एक बुलाया गया हर एक दे लिए, क्योंकि परमेश्वर नहीं चाहते ना तो पक्षपात करते हैं। प्रभु ने कहा जो आत्मा उन्होंने देंदा आ वह नाप तोल के नहीं देंदा, समझते हैं, सारियां इको दा देंदा। परमेश्वर सब नूं खुशी का जीवन देना चाहता है, यदि चाहत की आ सारी जगत दे लई कि सब मनुख बचाए जान और मेरे सत दे ज्ञान तक पहुँचन। इसलिए प्रभु किदा ज्ञान सीखन लगे और फिर सिखाउन लगे, इस जीवन के बारे दसन लगे, और जिन्हों समझ आ जाएगी इस जीवन के बारे, वह जीवन सोने चांदी नालों वध के हो जाएगा। मैं क्या वह जीवन सोने चांदी नालों भी वध के हो जाएगा, मैं सच्ची कह रहा। पर तुहानू इन सारिया गलों बारे अपने आप नू जाणू करना पैना, अपने आप नू उन्हां गलों के बारे जाणू अपने आप नू करना पैना, जानना पैना है। अगर मान लो पता नहीं, मैं नहीं जानता,
ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਪਿਆਸ ਨਾਲ ਅੱਜ ਚਾਹਤ ਨਾਲ ਆਏ ਹੋ? ਕੌਣ ਜਾਣਦਾ ਹੈ? ਕੌਣ ਜਾਣਦਾ ਆ? ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜਾਣਦਾ ਹੈ। ਜਾਣਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ? ਜਾਣਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਕੱਲ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ ਇੱਥੇ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ 4,000 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਭੀੜ ਆਈ। ਕਿੰਨੀ? 4,000। ਔਰ ਲਿਖਿਆ ਉਹ 3 ਦਿਨ ਬਰਾਬਰ 3 ਦਿਨ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਹੇ। ਕਿ ਰਹੇ? 3 ਦਿਨ ਨਾਲ ਰਹੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕੁਝ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਕਸ਼ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ 3 ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੁਕਣਾ ਸੀ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਲ। ਅਗਰ ਮੰਨ ਲਓ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਕੋਈ ਲਕਸ਼ ਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਚੰਗਿਆਈ ਪਾਉਣ ਦਾ, ਕੋਈ ਬਰਕਤ ਪਾਉਣ ਦਾ, ਕੁਛ ਵੀ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 3 ਦਿਨ ਤੱਕ ਰੁਕਣਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਬੋਲੋ, ਪੜ੍ਹੋ ਬਚਨ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਲਿਖਿਆ 3 ਦਿਨ ਤੱਕ ਉਹ 4,000 ਭੀੜ ਕੀ ਰਹੀ? ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹੀ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਚਾਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚੱਲਦੀ। ਕੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚੱਲਦੀ? ਕਿ 2 ਟਾਈਮ ਚਾਹ ਪਿਆਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਸੁਣੋ ਜੀ ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਬਸ ਖਾਲੀ ਕੁਛ ਖਾਧਾ ਪੀਤਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਚਨ ਦੱਸਦਾ ਲਾਸਟ ਦਿਨ 3 ਦਿਨ ਤੱਕ ਤੋਂ ਨਾਲ ਰਹੇ, ਪਰ ਲਾਸਟ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਆਖਰੀ ਅਖੀਰਲੇ ਦਿਨ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਆਪਣੇ ਚੇਲਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਖੇ ਭੇਜਣਾ? ਇਹ ਬਹੁਤ ਕਈ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਬੜੀ ਦੂਰੋਂ ਆਏ ਨੇ। ਕੀ ਆਏ ਨੇ? ਕਈ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਦੂਰੋਂ ਆਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਥੱਕ ਕੇ ਡਿੱਗ ਜਾਣ। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਖਾਣ ਨੂੰ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ? ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਬੋਲਿਆ, ਹੁਣ ਤੋਂ ਹਨੇਰਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਰਹੀ, ਹਨੇਰਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਹੁਣ ਤੋਂ ਕਿੱਥੋਂ ਮੰਗ ਕੇ ਲਿਆਵਾਂਗੇ ਇੰਨੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ? ਇੰਨੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਮੰਗ ਕੇ ਲਿਆਵਾਂਗੇ? ਤੋ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ? ਸਮਝਦੇ ਆ? ਥੋੜੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਔਰ ਮੱਛੀਆਂ ਆ। ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਲੈ ਕੇ ਆਓ। ਸਮਝਦੇ ਆ? ਪਰ ਪੁਆਇੰਟ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ। ਅਗਰ ਉਹ ਭੀੜ 3 ਦਿਨ ਤੱਕ ਨਾਲ ਰਹੀ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਿੱਖਦੇ ਤੇ ਸਮਝਦੇ ਸੀ ਉਹ? ਸਮਝਦੇ? 3 ਦਿਨ ਤੱਕ ਉਹ ਭੀੜ ਕੀ ਰਹੀ? ਨਾਲ ਹੀ ਰਹੀ। ਮਤਲਬ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਔਰ ਰਾਤ ਨੂੰ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਰਾਤ ਨੂੰ ਉਹ ਘਰ ਚਲੇ ਜਾਂਦੀ, ਤੋ 3 ਦਿਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਨਾਲ ਰਹੀ, ਮਤਲਬ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਉਹ, ਰੈਗੂਲਰ ਲਗਾਤਾਰ ਉਹ ਭੀੜ ਕੀ ਰਹੀ? ਨਾਲ ਰਹੀ। ਅਗਰ ਉਹ 3 ਦਿਨ ਤੱਕ ਲਗਾਤਾਰ ਰਹਿ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੁਝ ਸਿੱਖਿਆ ਹੋਏਗਾ, ਕੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ਾਂ ਪਾਈਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਸਮਝਦੇ ਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੱਖਿਆ, ਸਮਝਿਆ 3 ਦਿਨ ਤੱਕ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਊਗਾ, ਮੈਂ 3 ਦਿਨ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਭੀੜ ਨੇ ਕੁਝ ਖਾਧਾ ਪੀਤਾ ਨਹੀਂ, ਲਗਾਤਾਰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਉਹਦੇ ਵਚਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਰਹੇ। ਜਿਹੜਾ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਏਗਾ, ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਕੀ ਸਿੱਖੇਗਾ, ਕੀ ਆਸ ਰੱਖੇਗਾ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਲਕਸ਼ ਹੋਏਗਾ ਇਸ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਪਾਉਣ ਦਾ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਲਕਸ਼ ਹੋਏਗਾ? ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਦੌੜ ਵਿੱਚ ਤੋਂ ਸਭ ਦੌੜਦੇ ਨੇ ਪਰ ਨਾਮ ਇੱਕੋ ਹੀ ਲੈ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਅਨੁਸਾਰ ਦੌੜੋ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਜੀਵਨ ਸਪੀਡ ਫੜਨੀ ਆ। ਕੀ ਫੜਨੀ ਅਸੀਂ? ਸਪੀਡ। ਅਗਰ ਸਪੀਡ ਨਹੀਂ ਫੜੀ ਤੁਸੀਂ, ਸਾਲੋ ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕਹੋਗੇ, ਹਾਏ ਹੁਣ ਆਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਆ ਹੋ ਗਿਆ, ਇੱਦਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਮਾਰੇ ਗਏ, ਲੁੱਟੇ ਗਏ ਜੀ, ਅੱਜ ਆ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕੱਲ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸਮਝਦੇ ਆ? ਉਹ ਪਤੀ ਮੇਰਾ ਫਿਰ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਜੀ, ਹੁਣ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਕਾਰ, ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਉਹੀ ਹਾਲ ਨੇ, ਫਿਰ ਉਹੀ ਕਲੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਆਖਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਇੱਕ ਲਕਸ਼ ਆ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੈਸੀ ਵੀ ਹਾਲਾਤ ਸਮੱਸਿਆ ਕੋ ਨਹੀਂ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਰੁਕਣ ਵਾਲੇ, ਤੁਸੀਂ ਰੁਕਣ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਜੇ, ਰੁਕੋਗੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਗਈ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਰੁਕੋਗੇ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਚੱਲਦੇ ਜਾਓਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਬਿਮਾਰ ਵੀ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰੀਰ 'ਚ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੁਕੋਗੇ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੋਗੇ, ਸਮਝੋਗੇ? ਸਮਝਦੇ ਆ? ਚੇਲੇ ਕਿਉਂ ਇੰਨੀ ਸਾਮਤ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਪਾਏ? ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਕਿਉਂ ਇੰਨੀ ਸਾਮਤ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਪਾਏ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਨਾ ਰਹਿ ਰਹਿ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਿੱਖੀਆਂ। ਅੱਜ ਇਹ ਬੱਚਾ ਹੈ ਨਾ, ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਇੱਥੇ ਕਿ ਟੀਮ ਦੇ ਬੱਚੇ ਕੱਲ ਸ਼ਾਮੀ ਘਰ ਗਏ ਕਿਸ, ਹੈ ਨਾ, ਤੋ ਦੁਸ਼ਟਾਤਮਾ ਆ ਗਈ,
क्योंकि उन्हें सिख्या अगर उन्हें सिख्या नहीं होंगे कि दुष्ट आत्मा कोई एवं नहीं है तेन पता एक बाइबल दे वचन च लिखिया एक शिकवा नाम दे यहूदी दे सत पुत्र से वह भी दुष्ट आत्मा कढ़ना चाहते सी पर सिर्फ इन्ना जानते सी कि प्रभु एक येशु दे नाम तो की कढ़ता आ दुष्ट आत्मावां की कढ़ता पर उन्होंने ये नहीं सी पता कि येशु कौन आ और उहदे विच कैसा जीवन है उन्होंने पता नहीं सी और वह भी दुष्ट आत्मा वह लिखा झाड़ा फुकी का काम करते संसार वाला तो वह किसी के घर में गए क्योंकि उन्हें पुलिस नू उस ताकत नाल जिहड़ी परमेश्वर ने दित्ती सी वह बोलता सी वह तुरंत चले जाती सी वह बेचारे दो दो घंटे खपते रहिंदे सी वह फिर भी नहीं निकलती उन्होंने सोचा आह काम बड़ा सौखा आ वह कह जाके एक भाई दे एक घर में दुष्ट आत्मा सी उन्होंने बोलिया जिदा पुलिस मनादी मतलब जिदा नाम लैके कढ़दा सी मैं तैनू कहने वह दुष्ट आत्मा कहती मैं पुलिस नू भी जानती हाँ तो येशु नू भी जानती हाँ तू कौन आ समझदे आ तू कौन है क्योंकि वह जानते नहीं सी बोले वह जानते नहीं सी अगर तुम पता है कि असि कि बोलो असि कि सू कि जीवन मिले आ तुसी जो बोलोगे वह होएगा बोलो तुसी जो बोलोगे वह होएगा अगर मेरिया गल्ला सुन तो बाद तुसी मन नू नहीं फराया अगर उस अनुसार मन नू नहीं तैयार किया कि परमेश्वर की इंपोर्टेंट इस वचन की की इंपोर्टेंट है नहीं समझे नहीं चले तो फिर इदा ही है समा क्योंकि लिखिया अनुग्रह अनुग्रह होया तुहाडे उत्ते परमेश्वर का उहदी वड्डी कृपा हुई है ये जीवन तुहाडी अपनी योग्यता दे नाल नहीं ये परमेश्वर की बख्शिश उहदी कृपा दे नाल तुहानूं मिलिया समझ रहे हो तो दे अनुग्रह उहदी कृपा नूं की ना करो अकारथ ना जाण दो की ना जाण दो अकारथ व्यर्थ ना जाण दो तुसीं आपे सोचो तुसीं आपे सोचो बोलो अगर कोई इंसान उस सर्वशक्तिमान नाल वफादारी कर रहा उहदी हर आज्ञा उहदा हर एक नियम अपने जीवन च पूरा कर रहा तो परमेश्वर की है उन्हें पूरा करेगा और पूरा करन तो पहला अगर तुहाडे जीवन च ये लक्ष्य नहीं है कि मेरे लिए प्रभु मेरे लिए परमेश्वर करेगा समझते हैं मैं भी एक दिन तुहाडे वांग इस तरह बैठता सी और मेरे को कुछ भी नहीं सी ऐसा कोई भी जीवन च कोई खुशी नहीं सी मेरी पर मैं एक लक्ष्य रखिया अपने जीवन च जीवन नू प्रगट करन दे लई और चलता गया रुक रुक के नहीं मैं चलिया समझते हैं और अज भी बाणी च लिखिया जो गल्लां अखी नहीं वेखिया कन्नी सुनिया नहीं मन दे चित विच नहीं आ प्रेम करने वालियां दे लई परमेश्वर ने की रखिया नहीं तैयार नहीं बोलो की आ वह सब चीज़ा तैयार नहीं पर उन्होंने लैन दे लिए असं अपने आप को बदलना है कि करना बोलो बदलना अपने आप को बदलना और परमेश्वर देने लिए तुम कि तैयार ने बोलो कि ने परमेश्वर तुम देने लिए किन्ने लोग तैयार ने किन्ने लोग तैयार ने अच लैन दे तैयार ने तो की करना पड़ेगा की करना पड़ेगा सानू की करना पड़ेगा सानू तैयारी दे लई जिवें अब्राहम ने अपना देश अपने रिश्तेदार छड़ दिते और किधर नूं निकल गया जिहड़ा देश उन्हूं कहा मैं तेनूं देवांगा तू उत्थे जा क्योंकि उन्हूं पता सी मैनूं परमेश्वर ने वादा किया मेरे नाल की किया आ मेरे नाल वादा किया तुहाडे नाल भी किया आ हर एक दे नाल किया हर एक जो बुलाया गया इस जगह ते बैठा आ वो कैसा भी क्यों नहीं है क्योंकि परमेश्वर किसी की जात पात नहीं वेखते हैं दुनिया च जातां पातां मजहब धर्म इस संसार च है परमेश्वर का कोई धर्म नहीं है कोई जात नहीं समझते हैं इसलिए हर एक के जीवन च
वो करना चाहता है कि चाहते ने वो करना चाहते अपने कामों अपन पलियां थोड़े जीवन प्रकट करना चाहता सर्वशक्तिमान परमेश्वर। पर जे तुसी अपना मन तैयार कर दे हो सीखने के लिए समझने के लिए अगर तुम नहीं तुम समझ नहीं आ रही कि मेरे जीवन च प्रॉब्लम या मुश्किल है मैं उस बार किमें आव कि आवं मैं उस बार किदा आना तो तुम समझना पेगा सीखना पेगा वह गल और रोज़ रोज़ उस अनुसार धन्यवाद प्रार्थना कि अगे करनी पेगी। मैं कह रहा हूँ बच्ची एक मीटिंग सुन के सिर्फ एक मीटिंग सुनी उन्हें और बोलिया कि मैं दो घंटे प्रार्थना ये तो गल होगी दस कौड़ी आए दसे चंगे नहीं होए बहुत सारे आए पर बहुत सारे पता नहीं है मैनू तो सारे ने तो नहीं बोलिया सब ने तो नहीं बोलिया पर जेड़े तैयार ने उस अनुसार अपने जीवन च परमेश्वर उन्होंने देन देर जीवन तैयार ने बोलो कि नहीं तैयार ने। अज तो अपना अपने जीवन च एक लक्ष्य रखो की रखो लक्ष्य मतलब निशाना की रखो निशाना अगर तुहाडे जीवन च कोई लक्ष्य नहीं है निशाना नहीं है तुसी कुछ तुहाडे अंदर कुछ नहीं आ कि मेरे लिए करेगा और मैं परमेश्वर लिए करांगी जां करांगा तो कुछ होने वाला नहीं है। अगर तुहाडे जीवन च एक लक्ष्य है अज बोलो की आ जिवें दाऊद नू परमेश्वर ने कहा मैं पेड़ ते बकरियां चारदा सी ते परमेश्वर कहा नू राजा बनावांगा उहदे सामने भी समस्याएं आईयां उहदे सामने भी मुश्किलां आईयां हालात आया आए कि नहीं आए आए ना पर उहदे सामने एक लक्ष्य सी बोलो कि सी एक लक्ष्य एक निशाना सी कि मैनू उन्हें कहा मैं राजा बनावांगा उन्हें सामने बहुत सारिया समस्याएं आईयां एक दिन दूसरा राजा जिहदी गद्दी ते उन्हें बैठना सी उहनू मार देण लगा पर उन्हें फिर भी परवाह क्योंकि उन्हें पता सी मैनू किन्ने क्या है बोलो मैनू किन्ने क्या आया तुहानू भी क्या कि नहीं क्या। एक पेड़ ते बकरियां चारन वाला बच्चा एक दिन इसराइल देश दा राजा बन गया की बन गया अज तुहानू भी बनाउणा चाहुंदा है सारिआं नू की चाहुंदा है ओ बनाउणा चाहुंदा है पर तुहाडे लक्ष्य होना चाहिए तुहानू ये नहीं पता कि मेरा पति शराब पींदा है तुहाडे अगर जीवन च लक्ष्य है कि वह छड्डेगा निश्चय छड्डेगा अगर तुहानू लगता मेरे घर की यह समस्या ये आ वाली प्रॉब्लम है अगर तुहाडे जीवन च लक्ष्य है तो वह जरूर होएगा होएगा क्योंकि तुम चुने गए हो सिर्फ अपने जीवन को बदलने नहीं तुम घराने परिवार गली महल्यान तुम देश बदल सकते हो ऐसे बनाया गया ऐसा बनाया है परमेश्वर ने सानू बोलो कि बनाया ऐसा बनाया है पर सानू पता नहीं बोलो सानू पता नहीं अपने आप का नहीं पता इसलिए अज तैयार हो जाओ कि मैं अज तू एक लक्ष्य रखो अपने जीवन च की रखो एक लक्ष्य रखो समझ हो अगर जिन्हों पवित्र आत्मा अज तक पवित्र आत्मा नहीं मिलिया कि नहीं मिलिया अगर उन्हें अंदर लक्ष्य नहीं अनुपाउन दे ली निशाना नहीं है कि मैं होली स्पिरिट पवित्र आत्मा की सामर्थ अज तक नहीं मिली तो कभी भी नहीं पाएगा जिंदगी भर नहीं पा सकता। अगर उसके अंदर एक लक्ष्य है उसके अंदर चाहत है कि मैं उन्हें पाना है बहुत ही देर नहीं लाएगा परमेश्वर बहुत ही देर भी नहीं लाएगा। इसलिए उन्हें कहा जीवन मौत ते शराब ते बरकत चार चीजा ने मैं तेरे सामने रखदा मनुख किया जीवन मौत शराब ते बरकत चार चार चीजा जीवन मौत शराब ते बरकत चार चीजा या पर तिन्ना नु कोई नहीं चाहेगा इको नु चाहेगा सारे बरकत मिले कि मिले पर परमेश्वर ने कहा मैं चाहना कि तू जीवन नू ही अपना क्योंकि जीवन है ते सब कुछ जी जीवन है तो सब कुछ अगर जीवन नहीं है तो कुछ भी और जीवन दे ले तानू किदियां गल्लां सीखनियां पैनियां किदियां गल्लां समझनियां पैनियां
समझदे ठीक है। तो अज अपने मन को तैयार कर लो की कर लो अज कि मैं सीखना है। मैं हर संडे मैं हर संडे बुधवार परमेश्वर सच्चा ते वफादार है। वो कभी भी किसी का समा लेके रख दे नहीं, समझते हैं रखता है समा, क्योंकि जिवें संसार विच असीं मेहनत करते हैं तो वो स्वामी संसार के मालिक सानू उहदी मेहनत मिलती है ना, तो जिहड़ा दुनिया का स्वामी और मालिक है वह नहीं तुहानू मेहनत उहदी देवेगा, देवेगा कि नहीं देवेगा, देवेगा कि नहीं देवेगा, देवेगा और पक्का देगा। इसलिए अज तैयार हो जाओ, अपने मन को तैयार कर लो, एक अज तो अपने जीवन च लक्ष्य रखो। मैं नहीं जानता हूँ तुहाडे जीवन च की लक्ष्य आ, पर तुसी ओ दौड़ दौड़नी है, संसार वाली नहीं, ये वो दौड़ है जिस सारे दे सारे इनाम पाउंदे आ। तुसी इसे लिए सद्दे गए आ कि जीवन दे इनाम ते आशीषां ते बरकतां नूं पाउण दे लई, खुशियां दा जीवन इस धरती दे उत्ते जीउण दे लई परमेश्वर सद्दे गए आ। पर इस जीवन नूं तुसी अपनी चाहत दे नाल प्रकट करना है, अपनी मेहनत दे नाल इस जीवन नूं प्रकट करना है। कादे नाल करना? अपनी मेहनत दे नाल, और मिलेगा और जिंदगी भर परमेश्वर तुहानूं संभालेगा। बोलो की करेगा? जिंदगी भर तुहानूं वह संभालेगा, क्योंकि वह सच्चा परमेश्वर है और तुहानूं प्रेम करता है। आमीन, आमीन, आमीन।